So we can start today. So this is our first program from Question Bank, that write an assembly language program to divide 2 8-bit hexadecimal number where the divided is stored in memory location D00 and divisor is stored in memory location D001H, and store the question and the remainder in consecutive memory location. Clear? So in this program is for division, that we need to divide two numbers. So first jo number hai that is divided, it is stored in location D00. So first you should be clear with your input and output location. So here is the number which you want to divide, and D001 is the number jise aap divide karoge. Yeah. So suppose here you have 12 and here you have 2. So 2 say you need to divide 2 and 12 ko you need to divide from with the help of 2 and store the question and the remainder in consecutive location. So D002 is the consecutive location. This will be your output. Correct. And D003. Where you have to store question and remainder. So iska question kya hoga? 12 ko 2 se divide karenge 6 and there will be no remainder. So remainder will be 0 0. So this is the aim of your program. So every time you should write your input and output location. You should be very clear. And as you all know that there is no direct division instruction and multiplication instruction. So this part, as you all know, hame karna hi tha, division and multiplication. So very first question is division only. So here, as you all know, we don't have any multiplication and division instruction. So how to perform division? By comparing and subtraction. So what is the concept of comparing and subtraction? See, we will compare these two numbers first. कि ये और ये नंबर जो है कंपेयर करके दिस फर्स्ट विच यू वांट टू डिवाइड दिस शुड ऑलवेज बी ग्रेटर देन और इक्वल्स टू 2. ये इससे बड़ा ही होना चाहिए या इक्वल होना चाहिए. इफ दिस नंबर इज स्मॉलर देन दिस नंबर देन देयर विल बी नो डिवीजन. वही क्वेश्चन वही रिमाइंडर. तो सबसे पहले यू हैव टू कंपेयर. कंपेरिजन में अगर ये कंडीशन सेटिस्फाइड होती है कि ये जो नंबर है इससे बिगर है या इक्वल है, देन ओनली व्हाट यू हैव टू डू, यू नीड टू सब्ट्रैक्ट दिस नंबर फ्रॉम द फर्स्ट नंबर. तो 12 माइनस 2 दिस इज योर आंसर 10. सो दिस सब्ट्रैक्शन यू नीड टू काउंट एज अ वन इटरेशन दैट आई हैव डन वन टाइम. सो दिस नंबर ऑफ इटरेशन विल बी योर question ki how many times you have subtracted, and every time you need to count and every time you need to increment one register. You can take one register whose initial value is 0 aur baar baar aapko kya karna hai, subtract karna hai. Subtract karne ke baad aapko wo register mein increment kar dena hai ki that number once I have subtracted. Subtract karne ke baad फिर आपको क्या करना है, यू हैव टू अगेन गो फॉर कंपैरिजन ऑफ दिस नंबर. क्योंकि व्हेन यू सब्ट्रैक्ट दिस विल बी इन एक्यूमलेटर. अर्लियर एक्यूमलेटर में 12 था, आपने 12 में से 2 माइनस किया विद द हेल्प ऑफ सब्ट्रैक्शन इंस्ट्रक्शन. सो एक्यूमलेटर में क्या आ जाएगा, 10. Again now here it is 10, here it is 2. Again you need to compare these two number ke 10 2 se chota to nahi hai. If it is not smaller than then again you need to subtract 10 minus 2. So this is your answer A. So this you need to increment that I have subtracted 2 times. Now new accumulator content will be 8. Again here in this you will, again in the accumulator you will have 8 and D001 is same 2. Again, 8 is bigger than 2, so 8 minus 2 you will have to do. So this will be 6. So this you have done 3 times. Again, new number of accumulator is 6. Your new dividend will be 6. 6 minus 2, again you are doing, this is 4. And this you have incremented.
again 4 is you have to compare with 2, but still 4 is bigger than your divisor, so this will be 4 minus 2, this is 2. So this you have done 5 times. Again this accumulator content, you have to compare this memory location content, this should be either greater than or equals to. So equals to bhi consider hoga, 2 minus 2, so this will be 0. Now this you have done 6 times. Now 0 you have to compare with this 0 too. So this time this is smaller than this. So yeh ab yahan pe end ho jayega program. And 6 is your final answer. Jo aapko kahan store karna hai? D002 mein, which is your register content. Aur remainder kahan hai? Accumulator mein. So accumulator ke content will be remainder. जो यहाँ स्टोर होता, अगर ये 12 की जगह 13 होता तो लास्ट में आपका रिमाइंडर क्या बचता? 1. तो 1 कहाँ स्टोर होता? यहाँ. तो अब इस कॉन्सेप्ट से दैट एवरी टाइम द न्यू डिवाइडेंड यू हैव टू कंपेयर विद द डिवाइजर, इफ डिवाइडेंड इज ग्रेटर देन और इक्वल्स टू डिवाइजर देन ओनली यू नीड टू गो फॉर सब्ट्रैक्शन, एंड एवरी टाइम यू नीड टू count that subtraction, you need to count that iteration. Understood? So this is the concept of division. जहाँ पे आपके पास कोई भी direct division instruction नहीं है, तो आप कैसे करोगे? आप पहले compare करोगे dividend को divisor से. Dividend should be greater than or equals to divisor. Correct? And then after that, if it is greater than or equals to, you will subtract. And that subtraction you need to count in one register as an iteration that you have done one time. And this you have to do, keep on you have to do. So you need, there is no counter. Okay, counter is not fixed, it can be any number. So every time you when you want to repeat, you have to jump unconditionally. I'll show you in the program. So there we have to use unconditional jump. Okay. Okay, so first what you have to do, first we will point this location. As you all know how to point, so we need to use HL register pair where we will load this address D000. So HL is now having this address. Now this number you need to move in the accumulator, but before doing that, what you have to do, you have to take one register, let's say C, with whose initial value is 00. Means you have to initialize to count this iteration. Whenever you do subtraction, you need to count. So this will store in this. So C will be the final result, or you can say the question which you need to store in D002. I'm taking time for this first question because we have not done this question earlier, but all question mostly we have done in our normal lectures when we were doing this chapter. Clear? Now what we have to do, now transfer this dividend into accumulator. So you need to use this instruction. I hope you all know all these basic instruction. This instruction to transfer the content of memory, M stands for content of memory whose address is pointed by HL register pair. So that you need to transfer in accumulator. Okay, now you have to point, go to the next location to point to divisor. So what, how to do? By incrementing the content of HL register pair. Okay, now your divisor is an accumulator, dividend is pointed by HL register pair. Now you can compare these two numbers. So how to compare? Using this instruction, compare kisse M. So compare M ka kya matlab? You are comparing the content of accumulator with the content of memory whose address is pointed by HL register pair. After comparison, now you have to see. Comparison mein kya dekhna ki this number should be greater than
or equals to this. If it is greater than or equals to this, then only you will perform subtraction. Otherwise, what you have to do, you need to stop your program. Stop means you have to go to this location and store quotient as well as remainder. So, jo yahan pe tha, wo aapka kya store ho jayega? Question zero or remainder jo hai, aapka yahi value. Clear? तो अभी हम इसको कैसे शो करेंगे कंपेयर जब हमने किया तो व्हाट वी हैव टू यूज वी नीड टू यूज जंप इंस्ट्रक्शन. तो जंप इंस्ट्रक्शन कौन सा, कैरी वाला या जीरो वाला. तो कंपैरिजन में हमेशा वी हैव टू फ्लैग्स, कैरी फ्लैग्स और जीरो फ्लैग्स फॉर कंपैरिजन, राइट. तो हियर वी आर नॉट कंपेयरिंग फॉर इक्वालिटी, we are comparing for greater than or less than. So greater than or less than के लिए carry flag use होता है. तो carry flag में क्या है कि अगर accumulator के content memory के content से ज्यादा है तो carry flag क्या होगा, zero, और zero flag भी zero. और अगर accumulator के content इससे less होते हैं तो carry flag one होता है, zero flag zero रहता है. तो अब हम इसमें से हमें क्या यूज करना चाहिए, कैन एनीबडी टेल मी, जेसी और जेएनसी विच इंस्ट्रक्शन, जंप इंस्ट्रक्शन आई शुड यूज. कि इफ देयर इज अ कैरी मींस द नंबर इज स्मॉलर, इफ कैरी इज देयर नंबर इज स्मॉलर तो व्हाट वी नीड टू डू, वी नीड टू जस्ट जंप, वी नीड टू जस्ट एंड द प्रोग्राम, स्टोर क्वेश्चन एंड रिमाइंडर. सी में कुछ था ही नहीं, सी में जीरो, तो दिस विल बी क्वेश्चन. और रिमाइंडर क्या होगा, जो एक्यूमुलेटर में था, करेक्ट, वो स्टोर हो जाएगा. ठीक है, अभी आप बताओ मुझे जेसी लेना चाहिए कि जेएनसी. यू कैन राइट इन चैट बॉक्स और यू कैन स्पीक बिकॉज आई शुड नो दैट यू आर गेटिंग दिस क्वेश्चन. तो आई शुड यूज जेसी और जेएनसी. Yes, tell me. Which instruction I should use? JC for this and JNC for this. Jump if carry. अगर carry है तो jump कर जाओ. Carry है तो इसका मतलब क्या है? Accumulator के content, memory के content से, मतलब जो dividend है वो divisor से small है. So we cannot divide it. Correct? So here we will use JC, jump if carry, and where you need to jump, you need to simply store the result. और result क्या है, result यहाँ पे है. तो quotient किस में store, quotient यहाँ store होना है. तो quotient क्या है, C. तो we will increment INXH and move the content of C into memory. Understood? और उसके बाद अगेन आई विल इंक्रीमेंट आई एन एक्स एच एंड आई विल स्टोर रिमाइंडर. रिमाइंडर किस में स्टोर होगा, यहाँ मैंने जैसे बताया था एक्यूमुलेटर में. तो मूव एम कॉमा ए एंड स्टॉप योर प्रोग्राम. अगर डिवाइडर यहाँ पे टू, ये 12 की जगह 1 होता तो 1 2 से छोटा है. ठीक है, तो ये डिविजन हो ही नहीं सकती, कैरी ये वाली कंडीशन ट्रू हो जाएगी. और जब यहाँ ये कंडीशन ट्रू होगी तो सी जो क्वेश्चन क्या होगा, 2 को 1 से डिवाइड करेंगे तो क्वेश्चन क्या होगा, 0 0. तो 0 में स्टोर इन दिस लोकेशन. और ए में क्या है, रिमाइंडर. तो ए में हमारा क्या स्टोर हो जाएगा, ए में हमारा 1 स्टोर हो जाएगा. क्लियर? तो यहाँ पे हमारा प्रोग्राम एंड हो जाता है. बट अगर कैरी नहीं है तब क्या करना था, कैरी नहीं है मतलब डिवाइडेंड इज ग्रेटर देन डिवाइजर, तो हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्शन. तो सब्ट्रैक्शन के लिए व्हाट वी नीड टू राइट, सब एम मींस आई एम सब्ट्रैक्टिंग द कंटेंट. ये जो कंटेंट है वो एक्यूमुलेटर में ट्रांसफर किए थे और ये कंटेंट मेमोरी में थे जिसको ये पॉइंट कर रहे हैं. तो आई एम सब्ट्रैक्टिंग दिस कंटेंट. आफ्टर सब्ट्रैक्टिंग द कंटेंट व्हाई, व्हाट आई नीड टू डू, I need to count the iteration by incrementing this C register that I have done one time subtraction. ठीक है, और फिर से मुझे क्या करना है,
अब ये जो नंबर मैंने बोला था कि ये नंबर एक्यूमलेटर में सब्ट्रैक्शन करते हैं तो एक्यूमलेटर में क्या आ जाता है, सब्ट्रैक्शन वाला आंसर, कंपैरिजन में नहीं आता। इसलिए कंपैरिजन और सब्ट्रैक्शन दोनों एक साथ हम चला रहे हैं। तो सब्ट्रैक्शन करने के बाद वी आर इटरेटिंग एंड देन अगेन वी आर डूइंग अनकंडीशनल, क्योंकि यहाँ कोई काउंटर नहीं है। तो अनकंडीशनल जंप, तो हम जंप करके कहाँ जा रहे हैं, अप में। अगेन वी विल कम डू कंपैरिजन, वेरी गुड रिया, अगेन वी आर डूइंग कंपैरिजन। फिर से हम शुरू हो गए। अब यहाँ पे 12 की जगह 10 आ गया, तो 10 को फिर से कंपेयर किया, क्या 10 2 से बड़ा है, इफ दिस कंडीशन विल बी फॉल्स, क्योंकि अगर छोट बड़ा नहीं होता तो ये जंप कर जाता। तो दिस इज फॉल्स, तो वी आर सब्ट्रैक्टिंग, तो 10 माइनस 2 8, वी हैव इट इंक्रीमेंटिंग द इटरेशन, दैट टू टाइम आई हैव डन इटरेशन एंड जंप अनकंडीशनल। देखो यहाँ पे कोई भी कंडीशनल जंप नहीं। यू ऑल नो दैट वी हैव टू टाइप्स ऑफ जंप इंस्ट्रक्शन, जंप विदाउट एनी कंडीशन और जंप विद सम कंडीशन बेस्ड ऑन फ्लैग्स। तो आई होप दिस डिविजन इज क्लियर। ये काफी बार क्वेश्चन, ये जितने भी क्वेश्चन दिए हैं ना, ये और इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते ही हैं एग्जाम में। तो डिवीजन हमारा एक पेंडिंग था ड्यूरिंग दैट थ्योरी टाइम, जब हम ये व्हेन वी वर डूइंग दिस लेक्चर। तो नाउ आई होप इट इज क्लियर फॉर यू। ओके, सो दिस इज फर्स्ट प्रोग्राम फ्रॉम क्वेश्चन बैंक, डिवीजन। तो ये जो प्रोग्राम है ये किसके लिए था, डिवीजन के लिए। ओके, नाउ वी कैन मूव टू सेकेंड प्रोग्राम। So this is second program. You can read this program. This is very easy program. You have already done this program. Okay. So first जो है वो क्या program है? Second program. Write an assembly language program to count number of even data bytes occurring in a block starting from the memory location 7501H to 75FFH. ठीक है, H stands for hexadecimal. Store result at memory location 7600H. So in this, what you have to do, you have given one input block. So input locations कहाँ से दी है, 7501H, 7502H to how many locations? 75FFH. These are your input location where you some numbers you need to enter, 1, 2, 3, like that, any number you can enter. After entering the number, you have to count even data bytes. As you all know how to count even data bytes, 1 even hai, 2 even hai, kaise malum padega? 000001, 000010. This is the hex code, binary code for hexadecimal 1, binary code for hexadecimal 2. To hame kya dekhna hota hai isme? This LSB, whether this is 1 or 0. If it is 1, this is odd number. If it is 0, this is even number. बस हम यही कॉन्सेप्ट से अपना प्रोग्राम कर सकते हैं। इन दिस ये जो नंबर है, हाउ टू चेक दिस नंबर, कैन एनीबडी टेल? यू ऑल हैव डन दिस प्रोग्राम। सो इफ इट इज 1 और 0, हाउ टू चेक दिस नंबर, विच इंस्ट्रक्शन आई शुड यूज टू चेक दिस नंबर? एनीवन, विच इंस्ट्रक्शन आई शुड यूज टू चेक दिस नंबर? You can write in chat box. I have already opened that chat box. इसको चेक करना हो ये इवन है या ऑड है, तो what we need to do? We need to use rotate instruction and specially RRC, not RLC. एक count the zeros और count the ones वाला जो program होता है उसमें हम RRC RLC दोनों use कर सकते हैं, but in this program we will use this rotate right instruction. So इसमें क्या होगा, जब आप इसको RRC and yes, very good, इसमें क्या है name, what is your name? I am not able to read that name. Name is
Someone has written RRC, then check carry flag. I'm not able to read full name. So RRC is basically the instruction. Shardul. Good Shardul. So in this RRC, you need to use this instruction. Every number you will take transfer in accumulator and rotate. This instruction is used to rotate the content of accumulator, right? तो ये क्या होगा, ये वाला कंटेंट कहाँ चला जाएगा, कैरी में, और एज वेल एज इट विल शिफ्ट ऑल द बिट्स राइट बाय वन, वन बिट राइट शिफ्ट हो जाएंगे, और ये जो है इस तरह से रहता है, एज यू ऑल नो हमने ये थ्योरी में किया था, इस तरह से यहाँ पर कैरी है और ये आपके बिट्स हैं 1 2 3 4 5 6 7 8. तो यहाँ पर अगर मैं ये नंबर स्टोर कर रही हूँ, okay, so this way bit will transfer to here as well as here in this, and others will shift one bit towards right. So this is very important instruction. So ye bit jab yahan aa jayegi, then we will check the carry. If carry is one, then we will not count. We will take one register whose initial value will be zero. If carry is one, we will skip, and if carry is zero, we will count. Understood. So this is the concept behind this program. So how to start? First, अब इसमें एक और important चीज, what is the block length? Can you tell me? अब यहाँ पर range दी हुई है 75012 75FF यहाँ तक, तो आप क्या count करते बैठोगे? नहीं, ठीक है. If it is starting from 01 2FF, तो last will be your block length. भाई आप जैसे बोल रहे हो ना 1 to 10, तो ब्लॉक नंबर कितने हुए, काउंटर 10 हो गए ना, तो ये 1 से FF 01 से, लास्ट टू डिजिट जो है ये देखना है, 01 से FF, तो ब्लॉक लेंथ आपकी कितनी हो जाएगी, ब्लॉक लेंथ FF, ठीक है. अगर ये 0 से स्टार्ट होते, कई बार ऐसा भी प्रोग्राम आता है 0 से, बट इतना लंबा लेंथ नहीं दिया होता है, वहां पे दिया होगा 09 लाइक दैट, तो फिर आप क्या करोगे, आप जो भी नंबर है प्लस वन कर दोगे, अगर इफ इट इज स्टार्टिंग फ्रॉम जीरो. बट इन आवर केस इट इज स्टार्टिंग फ्रॉम 75012 75FF, ठीक है, दिस इज आवर ब्लॉक. तो अभी सबसे पहले ब्लॉक ही इनिशियलाइज कर लो. कैसे इनिशियलाइज करते हैं, MVIC FFH, ये हमने इनिशियलाइज कर दिया. नाउ पॉइंट टू द फर्स्ट मेमोरी लोकेशन, वो आपको इंस्ट्रक्शन पता ही है, LXI H 7501H, ये आपकी इंस्ट्रक्शन हो गई टू पॉइंट द फर्स्ट लोकेशन. अब आपको क्या करना है, एक और रजिस्टर लेना है जो काउंट करेगा इवन और ऑड बाइट, तो उसके लिए आप एक और रजिस्टर ले लो, MVIB 00H, अपने बी रजिस्टर, दिस इज योर फाइनल रिजल्ट जो बी में स्टोर होगा. जब एवरी टाइम व्हेन एवर जीरो विल कम हियर, यू विल इंक्रीमेंट रजिस्टर बी. अंडरस्टूड. अब आपको क्या करना है, यू ट्रांसफर फर्स्ट नंबर, सिंस इट इज पॉइंटिंग टू फर्स्ट नंबर, यू ट्रांसफर दिस नंबर टू एक्यूमुलेटर, फ्रॉम मेमोरी टू एक्यूमुलेटर, दिस इज ए एंड दिस इज एम. आफ्टर ट्रांसफरिंग दिस, नाउ यू हैव टू चेक द कैरी, because RRC instruction will work only with accumulator, when the data is in accumulator. So you have transferred this number to accumulator, now you perform RRC. RRC ke baad, now you have to use JC or JNC. Now you tell me, JC use karna chahiye ke JNC use karna chahiye? Jump if carry or jump if not carry. Means carry hai to no need to do anything, go to next location and check, repeat the things, and if carry is there, then you have to increment the content of register B. So which instruction I should use? Very good, Riya. Any other, which instruction I should use, JC or JNC? No one? Yes, Anshrut. Why JNC, Anshrut? It should be JC, jump if carry. Means जब कैरी हो तो जंप कर जाओ. कहाँ जंप कर जाओ,
भाई अभी अगर कैरी है तो मुझे कुछ काउंट नहीं करना, नेक्स्ट लोकेशन पे जाना है, नेक्स्ट लोकेशन मतलब इधर जाना है, नेक्स्ट पे जाना है, इसको चेक करना है, काउंटर को डिक्रीमेंट करना है, काउंटर को चेक करना है, इफ इट इज नॉट जीरो अगेन कहाँ जाना पड़ेगा, कौन से इंस्ट्रक्शन पे लूप जाएगा, बोलो विच इंस्ट्रक्शन आई शुड यूज फॉर, यस फास्ट फास्ट जंप इफ नॉट जीरो, INXH किया, डिक्रीमेंट सी किया, चेक काउंटर किया, काउंटर जीरो नहीं है तो अगेन यू हैव टू रिपीट फॉर दिस नंबर, तो ये नंबर को कहाँ लाना है, एक्यूमलेटर में, तो अब किधर जाएगा, इधर, दिस अप विल गो हियर, तो ये लूप सेट हो गया, अब सेकेंड नंबर एक्यूमलेटर में जाएगा, उसको रोटेट करेंगे, इफ देर इज नो कैरी देन वी विल काउंट, इफ कैरी इज देर अगेन वी विल जंप, तो अब इन दिस केस 0-2 में कैरी जो है वो क्या होगा, हमारे ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, क्योंकि ये तो इवन नंबर है और इवन नंबर में ये 0 होगा, तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पे क्या आना चाहिए फॉल्स ब्लॉक में, फॉल्स ब्लॉक में क्या आना चाहिए, ऑल शुड इंटरैक्ट, ऑल शुड राइट इन चैट बॉक्स, देन ओनली इट विल बी अ इंटरैक्टिव सेशन दैट यू नो हाउ टू राइट प्रोग्राम, सो अगर अगर कैरी 0 है तो व्हाट वी नीड टू डू, वी नीड टू इंक्रीमेंट दिस INRD, okay we will increment that I have counted this first time that this is even number, और उसके बाद INX will same, मैंने बोला तो false के बाद भी वही repetition होता है, INXH decrement C jump if not zero up, तो अब ये third location पे अगर मैंने 3 store किया है तो ये 3 accumulator में जाएगा, ये rotate होगा, उसमें carry है, इसमें carry 1 आएगा, तो ये jump हो जाएगा, जंप होगा तो मतलब ये नेक्स्ट लोकेशन पे जाएगा, तो दिस वे इट विल कीप ऑन मूविंग, कब तक, FF तक, जब तक हमारे ये सारे लोकेशंस कंप्लीट नहीं हो जाते, और लास्ट में क्या है, स्टोर रिजल्ट एट मेमोरी लोकेशन 7600, तो 7600 पे आपको रिजल्ट स्टोर करना है, तो वेयर इज योर रिजल्ट, रिजल्ट इज इन रजिस्टर बी, तो आपको क्या करना है, इसको एक्यूमलेटर में लाना है सबसे पहले, क्यों, क्योंकि आपका ये कॉन्जिक्यूटिव लोकेशन नहीं है, तो एक्यूमलेटर से हमको, हमारे पास इंस्ट्रक्शन है कौन सी, STA टू ट्रांसफर द कंटेंट ऑफ एक्यूमलेटर टू आ एड्रेस डायरेक्टली, क्लियर, सिंस इट इज नॉट कॉन्जिक्यूटिव तो वी नीड टू ट्रांसफर, बिकॉज वी कांट ट्रांसफर द कंटेंट ऑफ बी टू मेमोरी लोकेशन डायरेक्टली, वी डोंट हैव एनी इंस्ट्रक्शन, सो वी नीड टू ट्रांसफर फर्स्ट दिस इन टू एक्यूमलेटर एंड देन ट्रांसफर दैट कंटेंट इन टू दिस फाइनल रिजल्ट 7600 एंड देन स्टॉप योर प्रोग्राम विद द हेल्प ऑफ दिस RST1 या HLT हॉल्ट, कोई भी आप इंस्ट्रक्शन थियोरी के लिए यूज कर सकते हो, आई होप इट इज क्लियर, यहाँ तक क्लियर है ये, हाँ नाउ इफ यू वॉन्ट टू काउंट ऑड बाइट देन क्या करोगे, क्या चेंज करना है, सिर्फ एक ही इंस्ट्रक्शन यू नीड टू चेंज, इफ द क्वेश्चन इज फॉर हाउ टू काउंट ऑड बाइट्स देन वॉट यू नीड टू डू, क्या चेंज करना है, वेरी गुड आचल, ओनली दिस इंस्ट्रक्शन instead of JC you need to use JNC jump if not carry, carry नहीं है तो jump कर जाओ क्योंकि तब वो even हो जाएगा, otherwise odd है तो increment करो, तो इस तरह से भी question change होके आ सकता है, even की जगह odd भी आ सकता है, clear है यहाँ तक, clearly so we can start with third program from question bank, now read this program, write an assembly language program to count the number of times the data ADH is found in a block starting from the memory location C00 to C00F,
store the result at memory location D00H. Okay, so you have already done this program. In this program, you have to count this data, that how many times this data is available in the given block. Now, what is your block length, block range? It is starting from C00 and it is going up to C00F. Okay, so this is your input block. And where you have to store the result? You have to store the result. You have to store the result in the location D00H. Understood? So this is your output location and these are your input location. Can anybody tell what will be the block length? Concept to main baad mein batati hu ki program kaise chalega. But what will be the block length? Maine abhi bataya, it is starting from 0 and going up to F. What will be the block length? Can anybody tell? Kitna hai iska block length? Kitna hona chahiye? So it is starting from 0 and it is going up to 0F. Yes, Yadha Dhanesh, yahi naam hai na? Dhyanesh, correct? 16, very good. We have 16 location. Okay, so 16 location, you can see it is coming 16 location. Abhi ye chota number tha to aapne fatafat dekh ke bol diya 16. But 16 it is in decimal. So how to convert it into hexadecimal? So ya to aapko agar aise count kiya aapne kiya, so 16 ones are 16, you have to use double method. Remainder is 0 or while writing, you will write 10. So block length aapne find out karli, it is 10. Aur agar ye sab nahi hai, to maine kya bola tha, ye do digit aur ye do digit dekho. If it is starting from 0 or ending at F, to 0F mein you need to add one number. So 0F mein jab aap add karte ho one number, to kya hota hai? तो क्या होगा 1 + 1 0 1 + 1 0 1 + 1 0 1 + 1 0 1 0 0 0. तो क्या आ गया 10. आप ऐसे भी निकाल सकते हो ब्लॉक लेंथ. और आपने ऐसे निकाला पर आप 16 नहीं लिखोगे, रॉन्ग, वन मार्क कट जाएगा ब्लॉक लेंथ पे. तो वन मार्क सिर्फ ब्लॉक लेंथ का काट लेते हैं. तो ब्लॉक लेंथ यू शुड बी क्लियर विद द कॉन्सेप्ट. इसीलिए ये जो रिवीजन ले रही हूँ बिकॉज ऑफ दिस कि ब्लॉक लेंथ यू शुड क्लियर. तो यहाँ ये दो डिजिट नंबर और ये दो, ये लास्ट के देखने, अगर ये जीरो से स्टार्ट हो रहा है तो लास्ट में वन, इसमें वन ऐड कर दो. जैसे अभी ये जीरो से स्टार्ट हो रहा है, ये नाइन पे फिनिश हो रहा है, तो अभी नाइन के बाद 9 + 1 कितना होता है 10. 10 मतलब 10 नहीं, 0 8, ऐसे आपको लेना है. तो अगर आप काउंट कर पाए जाने 16 है, तो 16 को आपको वापस कन्वर्ट करना पड़ेगा हेक्साडेसिमल में. अदरवाइज यू हैव टू यूज दिस मेथड. इफ इट इज स्टार्टिंग फ्रॉम 0, तो जो लास्ट वाला डिजिट है, लास्ट टू नंबर्स है, उसमें 1 ऐड करो, तो यू विल गेट द काउंटर लेंथ. आई होप इट इज क्लियर. तो बस अब हम स्टार्ट करेंगे कि अब हमें क्या करना है, इसको सर्च करना है. ये जो डेटा है ADH, ये कितनी बार ब्लॉक में है, हाउ मेनी टाइम्स इट इज देयर इन दी ब्लॉक. तो सर वो इजी है, एवरी टाइम यहाँ पे डेटा आपने एंटर कर दिया, जैसे यहाँ एंटर किया, यहाँ एंटर किया, बाकी जगह कुछ कुछ ऐड कर दिया. सो एवरी टाइम जो डेटा ADH, यू नीड टू कंपेयर विद दिस. इफ इट इज मैचिंग विद दिस, देन कंपेरिजन करना है फॉर इक्वालिटी. तो आपको कौन सा फ्लैग चेक करना पड़ेगा, जीरो फ्लैग. If they are equal, then zero flag will set. Then you need to count. So एक register ले लेना है जिसको आपने initial value देनी है 00, and every time you need to count that comparison if it is matching. तो बस हम start करते हैं. तो पहले हम एक register ले लेंगे. Let's say हमने एक register ले लिया, उसकी initial value हमने दे दी, समझ लो 00.
ठीक है। उसके बाद हमने एक और रजिस्टर ले लिया जिसको हमने काउंटर बना दिया, तो काउंटर हमारा कितना बनेगा, काउंटर हमारा कितना बनेगा, 1 0 ब्लॉक लेंथ, हमने 10 फाइंड आउट की। ओके, यहाँ तक समझ आ रहा है। उसके बाद हम ये जो डेटा है विच वी नीड टू सर्च दैट आई विल ट्रांसफर इन एक्यूमलेटर, क्योंकि कंपैरिजन में हम इसको कंपेयर करेंगे एक्यूमलेटर के डेटा से, तो इसको तो एच एल पॉइंट करेगा ही करेगा बाय यूजिंग दिस इंस्ट्रक्शन LXI HC00। तो एच एल इज नाउ पॉइंटिंग टू दिस रजिस्टर, accumulator is having this data. Now we will compare these two numbers. We will start comparing. So comparing ke liye we can use CMPM. Now I am comparing the content of accumulator with the content of memory whose address is pointed by HL register pair. So compare karne ke baad mujhe kya use karna hai? JZ ke JNZ. Jump if 0 or jump if not 0. क्या यूज करना चाहिए मुझे कि भाई अगर जीरो नहीं है, जंप इफ नॉट जीरो, वेरी गुड रिया, तो जे एन जेड आई शुड यूज, जंप इफ नॉट जीरो, मतलब ये दोनों इक्वल नहीं है, अगर ये दोनों इक्वल नहीं है तो क्या करना है, गो टू द नेक्स्ट लोकेशन। तो डाउन में हम क्या करेंगे, गो टू द नेक्स्ट लोकेशन, decrement the counter, check the counter, counter if not zero तो again where we need to go, कहाँ जाना चाहिए मेरा, अब कौन से instruction पे जाएगा, it will go to here, up, correct, again we will start comparing with this now in second location, if it is matching तो ये condition क्या हो जाएगी, false, क्योंकि zero flag set हो जाता है जब दो number इक्वल होते हैं। ओके, और फिर क्या होगा, फिर क्या करना पड़ेगा मुझे यहाँ पर, फॉल्स में क्या करना पड़ेगा, अगर ये नंबर इक्वल है तो क्या करना है, एनीवन, इफ नंबर्स आर इक्वल देन व्हाट आई नीड टू डू, वेरी गुड आर्चर, INRB, आई नीड टू जस्ट इंक्रीमेंट दिस, वेरी गुड रिया, वी नीड टू जस्ट इंक्रीमेंट दिस रजिस्टर बी टू स्टोर माई काउंट, and after that what is the final result where we need to store the result at memory location B000। तो अभी आपका result कहाँ है, B, तो आप इसको कहाँ लेके जाओगे, पहले आप इसको कहाँ लेके जाओगे, accumulator में, ठीक है, और उसके बाद accumulator से now you can transfer to any address directly and then stop your program, ठीक है। तो ये प्रोग्राम वी हैव ऑलरेडी डन इन जर्नल ऑल्सो, एंड एक इसी से एक सेम से एक और भी ऐसा प्रोग्राम है, काउंट द फर्स्ट अकरेंस, कि व्हेनेवर यू गेट दिस नंबर फर्स्ट टाइम, व्हेनेवर इट इज मैचिंग विद द फर्स्ट टाइम, तो इंस्टेड ऑफ डाउन यू नीड टू जस्ट स्टॉप हियर, ठीक है, स्टॉप कर दो प्रोग्राम, और फिर क्या था, स्टोर द फाइनल, यू विल गेट द फाइनल रिजल्ट इन एच एल रजिस्टर पेयर, ऐसा उसका स्टेटमेंट था, और अगर डेटा नहीं मिलता पूरे ब्लॉक में तो क्या स्टोर करना था, FFFF, ओके, तो वो प्रोग्राम भी यू हैव टू रिवाइज, इट इज नॉट देयर इन द क्वेश्चन बैंक बट यू शुड रिवाइज, काउंट द फर्स्ट अक्रेस, इफ द काउंट द फर्स्ट अक्रेस, इफ द नंबर मैचेस रिजल्ट विल बी इन एचएल रजिस्टर पेयर, एंड इफ इट विल नॉट, इट इज नॉट देयर इन द गिवन ब्लॉक, देन इन एचएल रजिस्टर पेयर यू हैव टू स्टोर FFFF. That is another question, but similar to this. That is count the first occurrence, and here how many times you are counting this, you are getting this data. Occurrence of a, count the occurrence of the given data. Clear? So, ye hai aapka question number 3. Clear hai? I hope you all are getting this. We have already done, so I am doing little bit fast. Okay? Now read the fourth program, question number 4. Write an assembly language program to find out 2's complement of 5 numbers stored from location F000H onwards and store the result from memory location D00. So what you need to do, it is just like a transfer of a block.
बट हियर एवरी टाइम वेन एवर यू आर ट्रांसफरिंग तो उस नंबर का 2's कॉम्प्लीमेंट करो एंड देन यू ट्रांसफर इन न्यू ब्लॉक. तो इट इज जस्ट लाइक अ कॉपी ऑफ अ ब्लॉक और अ ट्रांसफर ऑफ अ ब्लॉक ऑफ अ फाइव नंबर्स. बट एवरी टाइम बिफोर ट्रांसफरिंग यू शुड फर्स्ट परफॉर्म 2's कॉम्प्लीमेंट ऑन दैट नंबर एंड देन ट्रांसफर. तो अभी इनपुट लोकेशन क्या दिया, F00 एंड हाउ मेनी नंबर्स, 5, F0001, F002, F003, F004. तो दीज आर 5 नंबर्स विच इज योर इनपुट ब्लॉक. ओके एंड आउटपुट ब्लॉक स्टार्टिंग फ्रॉम D00, D000, D001, D002, D003, D004. दिस इज योर आउटपुट ब्लॉक. तो यहाँ पे जो भी आप नंबर दे रहे हो, कुछ भी आपने नंबर दिया है, उसका पहले आप क्या करोगे, 2's कॉम्प्लीमेंट परफॉर्म करोगे एंड देन यू नीड टू ट्रांसफर हियर. एंड एज यू ऑल नो, एज वी हैव ऑलरेडी डन, दैट देयर इज नो डायरेक्ट इंस्ट्रक्शन टू ट्रांसफर डेटा डायरेक्टली फ्रॉम वन मेमोरी लोकेशन टू अनदर. तो व्हाट यू नीड टू डू, तो पहले आप इसको एक्यूमुलेटर में लेके जाओ, उसका 2's कॉम्प्लीमेंट परफॉर्म करो और फिर उस कंटेंट एक्यूमुलेटर का इधर आउटपुट पे ट्रांसफर करो. तो आपको एक तो सबसे पहले क्या करना है, मेमोरी लेंथ आपकी कितनी हो गई, MBI ब्लॉक लेंथ हमने ले लिया 0.5, ठीक है, 5H इज योर मेमोरी लेंथ. नाउ यू नीड टू ब्लॉक मेमोरी पॉइंटर्स. एक HL आपने इनपुट के लिए ले लिया और यहाँ के लिए C आप यूज कर रहे हो, तो DE आप इसके लिए ले लो. तो हम क्या पॉइंट करेंगे, इनपुट को हमने H से पॉइंट किया तो LXI, HF00H, और आउटपुट को हम पॉइंट कर रहे हैं LXI D, D00H. ओके, तो हमने आप दोनों इनपुट और आउटपुट ब्लॉक के फर्स्ट लोकेशन को इन मेमोरी HL और DE से इनिशियलाइज कर दिया. अब उसके बाद क्या करना है, मैंने क्या बोला, देर इज नो डायरेक्ट इंस्ट्रक्शन और हमें वैसे भी क्या करना है, पहले 2's कॉम्प्लीमेंट फाइंड आउट करना है. तो 2's कॉम्प्लीमेंट के लिए बताओ कौन कौन से इंस्ट्रक्शंस यूज होते हैं, इफ अ नंबर इज, पहले बताओ पहले, और उसके लिए हमारा नंबर कहाँ आना चाहिए, 2's कॉम्प्लीमेंट के लिए विच इंस्ट्रक्शन यू शुड यूज. 2's कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, 1's कॉम्प्लीमेंट प्लस 1. तो 1's कॉम्प्लीमेंट के लिए कौन सा इंस्ट्रक्शन यूज करते हैं, टेल मी, राइट इन चैट बॉक्स, एनीवन, नॉट इजी, अब तो आना चाहिए सबको, यू ऑल शुड नो, नॉट ओनली 1 or 2, ऑल शुड नो. यस, टेल मी द इंस्ट्रक्शन फॉर 2's कॉम्प्लीमेंट. 1's कॉम्प्लीमेंट प्लस 1 होता है ना 2's कॉम्प्लीमेंट, तो कौन सा इंस्ट्रक्शन यूज होता है, करेक्ट, CMA, एंड दिस इज फॉर 1's कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट द कंटेंट ऑफ एक्यूमुलेटर, और उसके बाद वी कैन इंक्रीमेंट द कंटेंट ऑफ एक्यूमुलेटर, तो दैट इज एडिंग 1. तो 2's कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, किसी नंबर का 1's कॉम्प्लीमेंट प्लस 1. तो 1's कॉम्प्लीमेंट के लिए हम CMA यूज करते हैं, एड करने के लिए हम INR भी यूज कर सकते हैं, INR मीन्स इंक्रीमेंटिंग द कंटेंट ऑफ एक्यूमुलेटर बाय 1. और आप ये भी यूज कर सकते हो ADI 01, एड इमीडिएट विद 1. तो बस अभी हमें इसके कंटेंट को कहाँ लेके आना पड़ेगा, एक्यूमुलेटर में. तो वॉट वी कैन डू, वी कैन यूज दिस इंस्ट्रक्शन मूव ए कॉमा इन, देन यू नीड टू परफॉर्म 2's कॉम्प्लीमेंट ऑन दैट नंबर. अब मैं 01 ले आई एक्यूमुलेटर में, फिर मैंने उसका कॉम्प्लीमेंट किया, फिर उसका 2's कॉम्प्लीमेंट करने के लिए इंक्रीमेंट किया. अब जो फाइनल रिजल्ट जो एक्यूमुलेटर में आया है उसे मुझे यहाँ लाना है, तो उसके लिए कौन सा इंस्ट्रक्शन यूज होगा, STAX, बिकॉज इट इज पॉइंटेड बाय सम रजिस्टर पेयर विच इज नॉट HL. तो HL अगर HL पॉइंट कर रहा है तो हम M वाले इंस्ट्रक्शन यूज करते हैं, पर डी या बी से किसी मेमोरी लोकेशन को पॉइंट कर रहा है और उसका डेटा हमें वहाँ डालना है या एक्सेस करना है,
So we have to use STX or LDX. Now we need to transfer accumulator content to memory location whose address is pointed by DE register pair. So I should use STAXD. Okay. ये हो गया ट्रांसफर ऑफ फर्स्ट नंबर. F00 के कंटेंट D00 में गए. अब नेक्स्ट के लिए क्या करना पड़ेगा? इधर आना पड़ेगा. इधर कैसे आएंगे? बाय यूजिंग INX set, बाय इंक्रीमेंटिंग द कंटेंट ऑफ HL रजिस्टर पेयर, देन INXD बाय इंक्रीमेंटिंग द कंटेंट ऑफ D रजिस्टर पेयर. तो दिस इज डन वन टाइम. नाउ यू हैव टू चेक काउंटर. तो फॉर दैट फर्स्ट यू डिक्रीमेंट द काउंटर. एक बार हो गया, काउंटर को डिक्रीमेंट करो, फिर काउंटर को चेक करो JNZ. अगर वो जीरो नहीं है तो गो वेयर वी हैव टू गो. अगेन वी नीड टू स्टार्ट विद न्यू ट्रांजेक्शन, न्यू इटरेशन, दैट दिस कंटेंट शुड गो इनटू एक्यूमुलेटर. एक्यूमुलेटर के बाद वी नीड टू परफॉर्म टूस कॉम्प्लीमेंट, एंड देन आफ्टर दैट दिस फाइनल रिजल्ट विल ट्रांसफर टू दिस मेमोरी लोकेशन, एंड अगेन गो टू नेक्स्ट लोकेशन. तो ये कीप ऑन मूविंग और लास्ट में जब काउंटर का वैल्यू 5 से 4, 3, 2, 1 जैसे ही वो जीरो होगा ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी. जब तक ट्रू थी तो जा रहे थे, जैसे ही फॉल्स हुई मतलब जीरो फ्लैग वन हो जाएगा जब सी का वैल्यू 0 0 हो जाएगा, एंड दिस विल स्टॉप आवर प्रोग्राम RST1. तो ये क्वेश्चन भी काफी बार आया हुआ है, थोड़ा मिक्स करके आया है कि भाई ट्रांसफर ऑफ अ ब्लॉक ही है, बट ये दो इंस्ट्रक्शन और ऐड करने से क्या हो गया, एवरी नंबर विच यू आर ट्रांसफरिंग इट शुड बी इन टूस कॉम्प्लीमेंटेड फॉर्म. क्लियर? आई होप इट इज क्लियर. दिस इज क्वेश्चन नंबर 4 ऑफ फ्रॉम क्वेश्चन बैंक, हाउ टू परफॉर्म, हाउ टू ट्रांसफर डेटा, एंड दैट डेटा शुड बी इन टूस कॉम्प्लीमेंटेड फॉर्म. अब नेक्स्ट हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 5. Now read question number 5. Write an assembly language program to transfer the block of data from memory location D100 to D1FF H in a reverse order in new memory location starting from D200H. अब इसमें ये बहुत बार ये question wrong way में आया हुआ है और इसमें भी ये wrong दिया हुआ है. अगर आप ब्लॉक लेंथ पॉइंट ऑफ व्यू से देखो, क्योंकि जब आप D100 से स्टार्ट कर रहे हो, D101, D102, तो इट विल गो अप टू D1FF. इट इज गोइंग अप टू D1FF. तो व्हाट आई सेड कि FF और इफ इट इज स्टार्टिंग फ्रॉम 00, तो जब आप इसमें 1 ऐड करोगे तो दिस विल बिकम 100. तो दिस इज नॉट 8-bit नंबर, करेक्ट? तो ये क्वेश्चन रॉन्ग है. आपका हमेशा ये ब्लॉक D101 से स्टार्ट होना चाहिए. बहुत जगह TPS में भी ये मिस्टेक है, तो ये ध्यान रखना D101 से इट शुड स्टार्ट. और आपको कहाँ ट्रांसफर करना है ये डेटा? इन रिवर्स D200. तो अब ये कहाँ तक जाएगा? D2FE तक, नॉट FF. या तो ये F ही होना चाहिए अगर ये जीरो है. कुछ तो प्रिंटिंग मिस्टेक है और वो कीप ऑन मूविंग. अब वो सालों साल वो मिस्टेक चलती ही आ रही है, इवन इट इज देयर इन क्वेश्चन बैंक. तो ये माइंड में रखना, इफ इट इज स्टार्टिंग फ्रॉम जीरो तो लास्ट वाले में 1 ऐड कर दो. ओके, और अगर जीरो से स्टार्ट और 1 से स्टार्ट हो रहा है तो जो लास्ट नंबर है वही आपका ब्लॉक लें. अंडरस्टूड? मतलब अगर F है तो आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा, उसमें 1 ऐड करना पड़ेगा. इफ इट इज स्टार्टिंग फ्रॉम 0, बट अगर 1 से स्टार्ट हो रहा है तो जो है वही ब्लॉक है. क्लियर? तो अब ये भी क्वेश्चन सेम है, बस रिवर्स में डेटा ट्रांसफर करना है. वी हैव ऑलरेडी डन दिस क्वेश्चन मेनी टाइम, हाउ टू ट्रांसफर डेटा इन रिवर्स ऑर्डर. तो अभी ब्लॉक लेंथ आई होप इट इज क्लियर. तो इफ इट इज स्टार्टिंग फ्रॉम 1, तो व्हाट विल बी योर ब्लॉक लेंथ? FFH. ठीक है. नाउ यू हैव टू ब्लॉक, एक HL को पॉइंट कर दो और एक को DE से पॉइंट कर दो. ओके, तो आप इनिशियलाइज कर दो LXIH D101H एंड LXI, ये क्या हो जाएगा? D
D, one minute. Yes. तो यहाँ पर हम क्या देना चाहिए, ये लास्ट नंबर विच वी डोंट नो, तो हम इसको डी टू जीरो जीरो रखते हैं और इसका हमें रेंज पता है, तो वी कैन मेक इट इट इज लास्ट डी वन एफ एफ. अंडरस्टूड? रिवर्स का यू नो द कॉन्सेप्ट? यस, इट इज फॉर हेक्साडेसिमल. करेक्ट रिया. सो यहाँ पे डी वन एफ एफ, दिस इज फॉर डी वन एफ एफ लास्ट, बिकॉज वी आर ट्रांसफरिंग डेटा इन रिवर्स ऑर्डर. तो एक को हमें यहाँ पॉइंट करना पड़ेगा और एक को यहाँ. तो दिस लास्ट नंबर विल बी द फर्स्ट, सेकेंड लास्ट विल बी द सेकेंड, और इसका जो फर्स्ट है दिस विल बी द लास्ट. तो दिस वे इट विल ट्रांसफर द डेटा इन रिवर्स. तो बेस्ट वे, वी नो दिस रेंज, तो वी कैन कीप इट इन दी एच एल को हम इनिशियलाइज करते हैं विद द लास्ट मेमोरी लोकेशन, और आउटपुट को हम इनिशियलाइज करते हैं विद द स्टार्टिंग मेमोरी लोकेशन. ओके, अब सेम करना है आपको. क्या करना है, ये डेटा जो है एक्यूमुलेटर में ले जाओ, मूव ए कॉमा एन, देन उसके बाद जो डेटा है, क्योंकि वी डोंट हैव डायरेक्ट इंस्ट्रक्शन टू ट्रांसफर, तो इट शुड बी वाया एक्यूमुलेटर, एंड देन एस टी ए एक्स डी. तो अभी इसमें क्या करना है, सिंस इट इज पॉइंटिंग टू द लास्ट लोकेशन, इट विल गो अप, इट विल गो डाउन. तो आपके लिए वी नीड टू डू डी सी एक्स एच, और फॉर दिस वी नीड टू डू आई एन एक्स एच, एंड चेक द काउंटर, डिक्रीमेंट सी, काउंटर इज नॉट जीरो, गो अप, वेयर वी नीड टू गो अप, हियर, एंड देन स्टॉप आवर प्रोग्राम. जब तक काउंटर जीरो नहीं होता, ट्रांसफर होता जाता है. ब्लॉक लेंथ का ध्यान रखना, पूरा का पूरा वन मार्क, फुल प्रोग्राम इज करेक्ट, एंड इफ योर ब्लॉक लेंथ इज रॉन्ग, तो पूरा फुल वन मार्क्स कट होता है, फुल वन मार्क्स. ठीक है, तो ये ध्यान रखना है, ब्लॉक लेंथ को अच्छे से कॉन्सेप्ट हो आना चाहिए. ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 5, रिवर्स ऑर्डर में इफ यू वांट टू ट्रांसफर डेटा. नाउ क्वेश्चन नंबर 6, रीड दैट क्वेश्चन. ये न्यू क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 6, न्यू फॉर यू बट वेरी इजी. राइट एन असेंबली लैंग्वेज प्रोग्राम टू डिवाइड ऑल द नंबर्स ऑफ अ ब्लॉक बाय 2. ब्लॉक इज स्टोर्ड फ्रॉम 4009, तो अभी ब्लॉक लेंथ बताओ कितना होगा. क्या बोला था, इफ इट इज स्टार्टिंग फ्रॉम 00 तो इसमें 1 ऐड करो, और अगर 1 से स्टार्ट हो रहा है तो लास्ट नंबर विल बी योर ब्लॉक. 10 नहीं, कौन है ये दिया, 10 नहीं, 10 डेसिमल हो गया. हेक्साडेसिमल में 9 के बाद क्या आता है, 0A. 9 में यू नीड टू ऐड 1, तो दिस विल बिकम 0A. ओके, सो ब्लॉक लेंथ हो गई आपकी 10 नंबर्स, मतलब 0A. तो वो एक रजिस्टर में स्टोर करोगे, और स्टोर द रिजल्ट एट द सेम प्लेस. अब आपको क्या करना है इसमें, यू नीड टू डिवाइड ईच नंबर. यहाँ पे कोई नंबर है, उसको 2 से डिवाइड करो और सेम प्लेस पे स्टोर करना है. दिस इज द क्वेश्चन. नाउ हाउ टू डिवाइड इट बाय 2, इज देयर एनी इंस्ट्रक्शन? मैंने बताई थी, यू ऑल नो दिस इंस्ट्रक्शन, कि वी कैन डिवाइड इट बाय 2 और वी कैन मल्टीप्लाई बाय 2 बाय विच इंस्ट्रक्शन, टेल मी कौन सा इंस्ट्रक्शन मुझे यूज करना चाहिए फॉर दिस, एनी आइडिया? रोटेट इंस्ट्रक्शन, यू ऑल नो रोटेट इंस्ट्रक्शन, RRC और RLC. रोटेट लेफ्ट मल्टीप्लाई बाय 2, रोटेट राइट डिवाइडेड बाय 2. अगर आपका 20 नंबर है तो 0010000, तो अगर आप इधर राइट की तरफ रोटेट करोगे तो सब एक, ये वाला लास्ट बिट कैरी में चला जाएगा और MSB में, और ये सब एक एक बिट राइट शिफ्ट होंगे, तो 0001000000.
तो ये क्या हो गया, 10 हो गया. मीन्स यू हैव डिवाइड दैट नंबर बाय 2. तो बाय रोटेटिंग राइट यू आर डिवाइडिंग बाय 2, और बाय रोटेटिंग लेफ्ट यू आर मल्टीप्लाइंग बाय 2. तो अगर ये क्वेश्चन आता है मल्टीप्लाई बाय 2 तो RLC यूज करो, डिवाइडेड बाय 2 आता है तो यू शुड यूज RRC. अंडरस्टूड दिस कॉन्सेप्ट? तो बस अब आपको क्या करना है, सबसे पहले ब्लॉक लेंथ वी हैव ऑलरेडी कैलकुलेटेड, तो MVIC 0 ब्लॉक लेंथ ले लिया. उसके बाद आपको क्या करना है, पॉइंट करना है इसको, तो LXIH 4 0 0 0 हमने पॉइंट भी कर दिया. अब क्या करना है, ब्रिंग दिस नंबर इन एक्यूमलेटर, तो मूव A, F. नाउ यू परफॉर्म RRC, रोटेट राइट. तो दिस वे यू विल बी एबल टू डिवाइड दिस नंबर बाय 2. और फिर उसने क्या बोला है, स्टोर द रिजल्ट एट द सेम प्लेस. तो जब आपने RRC किया, इसको डिवाइड बाय 2 किया, तो वापस इसी प्लेस पे स्टोर करना है. तो कौन सी इंस्ट्रक्शन मुझे यूज करनी पड़ेगी, वापस से नंबर सेम लोकेशन में स्टोर करना है, तो विच इंस्ट्रक्शन आई शुड यूज, एनी वन, विच इंस्ट्रक्शन आई शुड यूज फॉर दिस? Already result is in accumulator, so I need to store again in that location. Location is already pointed by HF. I have taken this number from this and transferred to accumulator. Phir maine usko rotate kiya. Now again I have to store back. To phir same hi karenge na? Iska ulta. M, I. तो जो रिजल्ट है RRC होने के बाद 2 से डिवाइड हो गया, वेरी गुड आचू, तो एक्यूमलेटर के कंटेंट M में स्टोर होगा. उसके बाद बस वही काउंटर को चेक करना है, गो टू नेक्स्ट लोकेशन INXH, चेक द काउंटर. उसके लिए पहले काउंटर डिक्रीमेंट करो, फिर काउंटर चेक करो. काउंटर अगर 0 नहीं है तो कहाँ चले जाओ, वापस अप. अप किधर जाएगा, अब किधर जाएगा, अब जाएगा इधर. ठीक है, तो हो गया प्रोग्राम, इजी है ना. तो इन दिस ये छोटे छोटे प्रोग्राम्स हैं जो 5 मार्क्स में आते हैं, तो यू कैन इजीली डू. तो बस कॉन्सेप्ट यू शुड नो. तो रिवीजन ये इसलिए 15 प्रोग्राम्स जो है डिफरेंट डिफरेंट वेरिएशन के साथ, आप इसी को ट्विस्ट कर देंगे, लोकेशन चेंज कर देंगे, लेंथ चेंज कर देंगे, डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई कर देंगे. तो यू कैन डू इफ यू नो द कॉन्सेप्ट. हाँ, आई नो दैट RRC से आई एम एबल टू डिवाइड द नंबर बाय 2, एंड बाय RLC आई एम एबल टू मल्टीप्लाई द नंबर बाय 2. तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 6, करेक्ट. अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 7 पे. रीड दिस क्वेश्चन. राइट एन असेंबली लैंग्वेज प्रोग्राम टू फाइंड लार्जेस्ट नंबर फ्रॉम द ब्लॉक ऑफ डेटा हैविंग स्टार्टिंग एड्रेस फ्रॉम D001H. लेंथ ऑफ ब्लॉक इज स्टोर्ड इन लोकेशन D00. Store the result at Z060. Now in this, block length is not mentioned. This is also another type of question. Here, user will decide the block length. You need not to decide. You need not to set the counter. Counter किससे set होगा? जो user देगा. User कहाँ block length store कर रहा है? उसे हमें store करवाना पड़ेगा as a input. जैसे उसने क्या बोला, ब्लॉक इज स्टार्टिंग फ्रॉम D001 एंड ब्लॉक लेंथ इज स्टोर्ड इन लोकेशन D00. तो यहाँ पे यूजर जो भी स्टोर करेगा दैट विल बी द ब्लॉक लेंथ. अंडरस्टूड, दैट विल बी द ब्लॉक लेंथ. तो नाउ इट इज नॉट आवर हेडेक कि कितना काउंट करना है, हमें बस यहाँ पे जो है उसको एक रजिस्टर में ले जाना है, एंड वहां पे जो भी नंबर आएगा उस हिसाब से वो CB जो भी रजिस्टर है इट विल वर्क. अंडरस्टूड दिस कॉन्सेप्ट. तो लार्जेस्ट नंबर तो आपको आता ही है फाइंड आउट करना. एक्यूमलेटर में सबसे मिनिमम नंबर डाल दो,
and you compare with this number. If it is greater than this number, अगर accumulator के content इससे छोटे हैं, तो you transfer this number here, because A should store final result, largest number. ठीक है, ये वाला नहीं, फाइव नहीं, ये तो ब्लॉक लेंथ है. यहाँ पे जो भी नंबर आप दोगे, तो जैसे अगर टू दिया है, फर्स्ट जीरो जीरो है, तो दिस इज बिगर देन दिस, तो यू नीड टू ट्रांसफर हियर. और अगर ये नंबर इससे बड़ा है, अगर अब नेक्स्ट नंबर वन होता है, यहाँ टू है, तो दिस विल नॉट चेंज. लार्जेस्ट नंबर में आपको क्या करना है, एवरी टाइम यू स्टार्ट विद द मिनिमम नंबर, यू इनिशियलाइज योर एक्यूमुलेटर विद जीरो जीरो, and then you keep on comparing with the location. अगर accumulator के content इस number से छोटे हैं, तो you replace that number. Otherwise, move to next location. So this is the concept behind largest number. तो अभी आपको क्या करना है? Initialize कर दो with the minimum number accumulator को, ठीक है? Now point to block length. अब हमने पॉइंट किया डी जीरो जीरो, जिसमें ब्लॉक लेंथ है, तो उसको हम क्या करेंगे, वी कैन स्टोर समवेयर इन दी सी रजिस्टर. तो नाउ सी विल बी माय काउंटर, ठीक है. अब मुझे उसको एम बी आई सी जीरो फाइव ऐसे स्टोर कुछ करने की जरूरत नहीं है. यहाँ पे जो भी यूजर एंटर करेगा, हमने उसको सी को दे दिया, भाई सी अब उसके काउंटर जो है उसके हिसाब से वर्क करेगा. क्लियर. अब उसके बाद आपने क्या करना है, अगेन नाउ यू हैव टू स्टार्ट विद योर ब्लॉक. तो आई एन एक्स एच करो, आई एन एक्स एच किया, नाउ इट इज एच एल इज पॉइंटिंग टू माई फर्स्ट लोकेशन, स्टार्ट कंपेयरिंग. तो कंपेयर करेंगे, कंपेयर एम, सो इट इज कंपेयरिंग द कंटेंट ऑफ एक्यूमुलेटर विद द कंटेंट ऑफ मेमोरी. तो अभी हमें कंपेरिजन किसके लिए करना है, फॉर लार्जर नंबर. तो हम कंपैरिजन में कैरी या जीरो फ्लैग ही चेक करते हैं. तो जीरो हम चेक करते हैं फॉर इक्वालिटी, इक्वालिटी तो हम अकरेंस में कर रहे थे. यहाँ पे हमें क्या चाहिए, एक्यूमुलेटर शुड बी ग्रेटर देन, एक्यूमुलेटर शुड बी ग्रेटर देन द मेमोरी नंबर, और अगर वो नहीं है तो यू रिप्लेस द नंबर. तो हमें क्या इंस्ट्रक्शन यूज करना चाहिए, जेसी के जेएनसी, जम्प इफ कैरी और जम्प इफ नॉट कैरी. So we should use which instruction? We should use jump if not carry or jump if carry. हमने compare किया, अगर already number बड़ा है तो carry zero आएगा ना. अगर accumulator का number already memory से बड़ा है तो carry will be zero. तो what you need to do? J and C, jump if not carry down. By carry zero है, sorry C. JNC, jump if not carry. Carry zero है तो simply क्या करो, go to next location. JC नहीं, JNC दिया. Jump if not carry. Carry zero है मतलब accumulator के content memory से बड़े होने चाहिए. तो अगर वो already बड़ा है, first में नहीं आएगा, first तो पता ही है zero है, तो पहले number से तो वो इधर वाले में ही जाएगा. But अगर already बड़ा है तो हमें क्या करना है, हमें कुछ change नहीं करना. So what we need to do, we need to go to next location, we need to decrement the counter, we will check the counter JNZ up and again go for comparison. But agar isse chhota hai to kya aana chahiye yahan pe, kaun batayega yahan pe kya aana chahiye, jaldi fast. What we need to do? We need to replace the content of accumulator with memory. Because we want every time largest number in the accumulator. So what will be the instruction for that? If it is, there is a carry generated, मतलब accumulator के content memory से कम है, तो हमें क्या करना है, memory के content accumulator में transfer करने हैं. तो क्या answer आना चाहिए, move m comma मूव ए कॉमा एम, मेमोरी के कंटेंट एक्यूमुलेटर में ट्रांसफर. ठीक है, तो बड़ा नंबर हमेशा एक्यूमुलेटर में ही आता रहेगा. और उसके बाद आपको क्या करना है, स्टोर द रिजल्ट एट डी जीरो सिक्स जीरो. तो फाइनल रिजल्ट तो एक्यूमुलेटर में ही आना, तो सिंपली यू राइट एस टी ए डी जीरो सिक्स जीरो एच एंड स्टॉप योर प्रोग्राम. अंडरस्टूड? So this way you are able to
राइट द लार्जेस्ट नंबर इन द गिवन ब्लॉक. तो हमने सबसे छोटे से स्टार्ट किया, जीरो को फर्स्ट नंबर से कंपेयर किया. अगर अभी फर्स्ट नंबर में तो ये कंडीशन क्या होगी, फॉल्स हो जाएगी, क्योंकि एक्यूमुलेटर इज स्मॉलर देन दिस, सो वी नीड टू रिप्लेस दैट नंबर एंड ट्रांसफर इन एक्यूमुलेटर. ठीक है, उसके बाद फिर पहला नंबर ये वाला और दूसरा नंबर, इन दोनों का कंपैरिजन होगा. इनमें से जो बड़ा है वो इसमें आएगा, और ऑलरेडी एक्यूमुलेटर में बड़ा है तो ये डायरेक्टली जंप कर जाएगा. अच्छा, अभी नाउ टेल मी फॉर स्मॉलेस्ट, व्हाट आर द चेंजेस फॉर स्मॉलेस्ट. अगर ये सेम प्रोग्राम स्मॉलेस्ट के लिए आता तो आप क्या चेंजेस करते, जल्दी से बताओ. Tell me answer, if this program is for smallest number, then what will be the changes? You have already done this program, you have already executed this program. So what will be the changes? Smallest number store karna hai instead of largest. Yes, anyone? बोलो जल्दी से. तो दो चीजें चेंज करनी है, एक तो जीरो जीरो की जगह FF हो जाएगा और JNC की जगह क्या हो जाएगा, JC. तो दिस प्रोग्राम इज फॉर स्मॉलेस्ट नंबर. ठीक है, कि अगर कैरी है तो आपका नंबर क्या है, छोटा है, तो आपको जंप कर जाना, नहीं है तो आप इसमें ट्रांसफर करना. ठीक है, तो दिस इज फॉर लार्जेस्ट एज वेल एज स्मॉलेस्ट नंबर. यहाँ तक क्लियर है, समझ आ रहा है? आर यू गेटिंग ऑल? ठीक है, तो इमीडिएटली ज्वाइन करो. आई हैव वन मोर लेक्चर विद यू एंड आफ्टर दैट विल एंड अप दिस. So question number 8 we will start. So now read this question, question number 8. Block of data is stored from memory location C050H to C05F. Write an assembly language program to copy entire block of data to a new location starting from C070. So ye to bahut easy program hai, you all know how to do this program, that entire block of data. Ab bas length aapko janna zaruri hai. C050, C051, this is your input location and it is going up to C05F. And output location, you have to copy entire block of data in new location starting from C070. Okay, so what will be the block length? Now you can tell me the block length. This is 50, this is 5F. So kya hona chahiye block length? Zero or same number hai, so what will be the block length? इसको HL से पॉइंट कर देंगे, इसको D से. वेरी गुड. व्हाई? बिकॉज इट इज स्टार्टिंग लाइक 00 और दिस इज 0F. एंड इफ इट इज स्टार्टिंग फ्रॉम 0 एंड दिस इज F, एड 1, तो दिस विल बिकम 10. सो यू कैन स्टोर ब्लॉक लेंथ इन C रजिस्टर, पॉइंट इनपुट ब्लॉक विद HL रजिस्टर C050, point output block with the DE register, that is C070. Now you know how to transfer block. Is there a no? As you know, there is no direct instruction. So first you transfer this into accumulator and accumulator to this. So jab HL point kar raha hai, accumulator mein transfer karna, so you can use this instruction. So this will transfer the content, jo bhi is memory location ke content hai, that will transfer to accumulator. M means content of memory pointed by HL. This you need to transfer to another block which is pointed by or initialized by DE. So for this you have to use STAXD. Yeah.
तो ये इससे फर्स्ट नंबर ट्रांसफर हो गया. नाउ गो टू सेम वे नेक्स्ट लोकेशन. तो यू विल हैव INXH, INXD एंड देन डिक्रीमेंट काउंटर. चेक द काउंटर. इफ काउंटर इज नॉट जीरो देयर यू हैव टू गो अप एंड देन स्टॉप योर प्रोग्राम. सो दिस इज योर कॉपी ऑफ अ ब्लॉक. तो कॉपी अ ब्लॉक इन रिवर्स. और इससे रिलेटेड एक और प्रोग्राम भी आता है, कौन सा, एक्सचेंज. वो भी आप ट्राई करोगे. दिस इज नॉट गिवन इन दिस क्वेश्चन बैंक, बट यू शुड नो दैट एक्सचेंज ऑफ ब्लॉक. उसमें ये वाला ये जो डेटा है इस डेटा के साथ एक्सचेंज होगा. तो एवरी लोकेशन का डेटा एक्सचेंज करो. ये वाला जो लॉजिक है ये थोड़ा चेंज होगा, बाकी सारा प्रोग्राम सेम. वो लॉजिक में थोड़ा आपको चेंज करना पड़ेगा, जैसे स्वैपिंग वाला कॉन्सेप्ट है वो यूज करना पड़ेगा. इसके कंटेंट एक्यूमुलेटर में ट्रांसफर किए, इसके कंटेंट कहीं और ट्रांसफर किए, फिर इसके कंटेंट यहाँ ट्रांसफर किए, फिर इसके कंटेंट एक्यूमुलेटर में और फिर एक्यूमुलेटर से. इस तरह से वाया एक्यूमुलेटर ही यू नीड टू ट्रांसफर एंड यू नीड रिक्वायर वन मोर रजिस्टर. तो बी रजिस्टर यू कैन यूज इट एज अ वन मोर टेम्परेरी रजिस्टर टू स्टोर डेटा, क्योंकि एक्सचेंज के लिए आपको एक और रजिस्टर लगेगा. क्लियर? तो एक्सचेंज ऑफ डेटा वाला प्रोग्राम भी यू शुड ट्राई. तो दिस इज क्वेश्चन नंबर 8. नाउ वी कैन मूव टू क्वेश्चन नंबर 9. रीड दिस क्वेश्चन. हेक्साडेसिमल नंबर इज स्टोर्ड एट लोकेशन 3000. राइट इन असेंबली लैंग्वेज प्रोग्राम टू इंटरचेंज इट्स डिजिट्स. The new number is to be stored at 3001. Add original number with new number and store the result at location 3010. So what is your program? That one number is given at this location 3000. Let's say you have taken 23. Write an assembly language program to interchange its digit. मतलब आपको digit क्या करने है? Interchange. ये अपर नेबर है, ये लोअर नेबर है. यू नीड टू इंटरचेंज द डिजिट्स एंड द न्यू नंबर इज टू बी स्टोर्ड एट 3001. यहाँ पर ये नंबर स्टोर भी करना है. उसके बाद एड ओरिजिनल नंबर विद न्यू नंबर एंड स्टोर द रिजल्ट एट लोकेशन 3010. इन दोनों नंबर्स को ऐड कर लेना है. और नया नंबर कहाँ स्टोर होगा? 3010. Understood? So this is the aim of your program, that one number is given, you need to interchange the number and you need to add these two numbers and store the final result in 3010. So ye clear hai aim. Abhi concept kya hai? इंटरचेंज कैसे करना है ये भी हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं. हाउ टू इंटरचेंज द नंबर. कैसे? वेरी गुड आचल है ये बैच 3. यस वेरी गुड आचल. यू हैव टू रोटेट द नंबर 4 टाइम्स इधर लेफ्ट और राइट. तो यू कैन यूज इधर RLC और RRC टू इंटरचेंज द डिजिट्स. ठीक है, 4 टाइम. हमें पता है ना ये 0010 है और ये 0011 है. तो जब आप ये 4 टाइम्स रोटेट करोगे तो ये वाला नंबर एक बार जाएगा तो दिस विल बी 010. ये नंबर इधर आ जाएगा 011 और ये नंबर यहाँ. ये एक टाइम रोटेट. ऐसे जब दूसरी बार रोटेट करोगे तो ये नंबर पीछे चला जाएगा 1000 1100. ये सेकेंड टाइम. थर्ड टाइम इफ यू रोटेट 0001 100 और ये नंबर यहाँ. अगेन 4 टाइम्स रोटेट 0011 और 0010. तो ये क्या हो गया? 3 और ये 2. तो व्हेन यू रोटेट द नंबर 4 टाइम्स यू आर एबल टू इंटरचेंज द डिजिट. तो इंटरचेंज करना है और उसके बाद आपको ऐड कर लेना है. बहुत ही सबसे इजी प्रोग्राम असेंबली लैंग्वेज का, जो 5 मार्क्स में पूछा जाता है. द इजिएस्ट प्रोग्राम. इसमें कोई जंप वंप कोई इंस्ट्रक्शन यूज नहीं होती. फर्स्ट टेक दिस नंबर,
कोई ब्लॉक लेंथ कुछ नहीं चाहिए, LXIH इसको नंबर को हमने यहाँ पॉइंट किया। फिर इस नंबर को हम कहाँ ले गए, एक्यूमलेटर में। और साथ साथ आपको क्या करना है, एक और जगह ये नंबर स्टोर कर लेना है। व्हाई? बिकॉज यू नीड ओरिजिनल नंबर फॉर एडिशन, उसे बोला ना ऐड विद द ओरिजिनल नंबर। तो जब हम नीचे आते जाएंगे तो ओरिजिनल नंबर के लिए फिर से डिक्रीमेंट करके जाने से बढ़िया यू स्टोर समवेयर इन वन मोर रजिस्टर। नाउ व्हाट यू हैव टू डू, ये एक्यूमलेटर में आ गया तो यू रोटेट फोर टाइम यूजिंग RLC और RRC, कैसे भी रोटेट करें। हम इसको लूप में भी लिख सकते हैं, पर लूप में ज्यादा इंस्ट्रक्शन हो जाती है, बेटर है फोर टाइम्स RLC ही ले लें। ठीक है, RLC होने के बाद एक्यूमलेटर का रिजल्ट हो गया 32। ये 23 था पहले, यहाँ पे हमने उसको फोर टाइम्स रोटेट किया तो 32 हो गया। बी में ऑलरेडी 23 ओरिजिनल नंबर है, तो अब उसने क्या बोला है, न्यू नंबर 3001 में स्टोर करना। तो INXH करो एंड ट्रांसफर दिस न्यू नंबर इनटू मेमोरी। तो यहाँ तक आपका क्वेश्चन हो गया। अब आपको क्या करना है, ऐड विद द ओरिजिनल नंबर। अब न्यू नंबर एक्यूमलेटर में है, ओरिजिनल नंबर वेयर इट इज इन बी रजिस्टर, तो सिंपली यू राइट ऐड बी। आफ्टर एडिंग दिस नंबर वेयर इज योर फाइनल रिजल्ट, फाइनल रिजल्ट विल बी इन एक्यूमलेटर, करेक्ट। You store this result in 3010. So you should use STA 3010 and then stop your program. हो गया, easy है ना program? तो ये सबसे easy question, कोई jump, कोई counter, कोई length, कुछ भी जरूरत नहीं, सबसे easy program. Yeah, ये हो गया question number 9. Now we can do with question number 10. अब ये भी एक थोड़ा सा डिफरेंट प्रोग्राम है, इस तरह के क्वेश्चन भी कई बार आ जाते हैं जो मुझे कराने भी थे, बट इतने ज्यादा लेक्चर्स मिले नहीं। हाँ, तो अभी ये क्वेश्चन क्या है, रीड करो। राइट अ सब रूटीन, तो सेम वे में लिखना है जैसे आप प्रोग्राम लिखते हो, बस आपको इस सब रूटीन को नेम दे देना है। ठीक है, वो मैं बताती हूँ। जैसे हम मेन प्रोग्राम लिखते हैं यहाँ पे, तो कॉल इंस्ट्रक्शन से सब रूटीन पे जाते हैं, तो कॉल का एक लोकेशन देते हैं, वहां से जाते हैं। नहीं भी देंगे नाम नेम देन ऑल्सो इट इज ओके। तो राइट अ सब रूटीन टू फिल द मेमोरी लोकेशन 2000 to 2009। तो इनपुट लोकेशन क्या है, 2000 2001, ऐसे करके 2009। तो व्हाट विल बी इट्स ब्लॉक लेंथ, 9 + 1, तो क्या हो जाएगा, 0। ठीक है, तो 2, या फिर इसका नेक्स्ट नंबर सोच लो, 09 का नेक्स्ट नंबर 0। तो ब्लॉक लेंथ 10 नंबर्स का ब्लॉक लेंथ। तो उसने क्या बोला इसमें, राइट अ सब रूटीन टू फिल द मेमोरी लोकेशन 2000 to 2008 with data BB and 44H alternatively। मतलब alternatively क्या है, पहले BB store करो, फिर 44 store करो, फिर BB store करो, फिर 44 store करो, फिर BB store करो, like that। ऐसे आपको data जो है fill करना है in memory location। तो ये थोड़ा नया program है ना आप लोगों के लिए। तो सब रूटीन में सिर्फ क्या करना है, आपका जो लास्ट लोकेशन होता है ना RST1, उसकी जगह आप सब रूटीन इंस्ट्रक्शन, जिससे हम सब रूटीन से रिटर्न करते हैं, वो इंस्ट्रक्शन यूज करना है। RST1 की जगह आपको क्या इंस्ट्रक्शन यूज करना है, तो रिटर्न इंस्ट्रक्शन यू नीड टू यूज फॉर दिस प्रोग्राम, कि जब सब रूटीन पूछा जाता है तो हम एक फंक्शन देख रहे हैं, स्मॉल फंक्शन सब रूटीन, कि भाई मेन प्रोग्राम में कॉल इंस्ट्रक्शन से हमने इसको कॉल किया है एंड वी नीड टू रिटर्न इन मेन प्रोग्राम आल्सो। तो सब रूटीन से रिटर्न कैसे आते हैं, रिटर्न इंस्ट्रक्शन से। बाकी सब सेम है, ऐसे घबरा मत जाना, अरे सब रूटीन क्या है, कैसे लिखना है, कुछ नहीं, नॉर्मल प्रोग्राम स्टार्ट करो, बट लास्ट इंस्ट्रक्शन instead of RST1 or halt you can use return। ठीक है,
अभी स्टार्ट कैसे करना, अब नया प्रोग्राम है कि इस प्रोग्राम पे बेबी स्टोर करो, इस प्रोग्राम पे 4-4 स्टोर करो, इस तरह से हमें यूज करना है। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो ब्लॉक लेंथ ही ले लो, MVIC 0AH। ओके, नाउ पॉइंट दिस लोकेशन LXIH 2000। ठीक है, तो अब हमें बीबी स्टोर करना है, तो हमने एक्यूमुलेटर में बीबी ले लिया और इसको ट्रांसफर कर दिया इसमें, मूव M, A, एक्यूमुलेटर से इसमें ट्रांसफर कर दिया। फिर हम नेक्स्ट लोकेशन पे गए INXH। ठीक है, और हमने फिर से MVI में लोड किया क्या, 44H, अल्टरनेट है ना, इधर 44 स्टोर करना है। फिर हमने इसको मूव कर दिया कि इसमें मेमोरी में एक्यूमुलेटर से, यहाँ तक ये हो गया। अब फिर से रिपीटेशन, मतलब लूप जो है हर दो लोकेशन के बाद रिपीटेशन है, मतलब इसका रिपीटेशन बार बार है। तो बस अब आप क्या करो, INXH करो और लूप को दो बार डिक्रीमेंट करो, क्योंकि हम दो लोकेशन का काम एक साथ कर रहे हैं। फिर चेक द काउंटर, इफ काउंटर इज नॉट जीरो गो अगेन एंड देन स्टॉप योर प्रोग्राम। इजी है ना प्रोग्राम, लगता है ऐसे है डिफिकल्ट सा। हाँ, RST की जगह क्या लेना है, यू नीड टू यूज रिटर्न इंस्ट्रक्शन। तो ये आपका सब रूटीन, अंडरस्टूड? तो बहुत अच्छा प्रोग्राम है ये। इस तरह से क्वेश्चन आते हैं, कभी डेसिमल नंबर्स फिल करने को देते हैं, कभी कुछ अल्टरनेटिव नंबर फिल करने को देते हैं, कभी हेक्साडेसिमल नंबर फिल करने को देते हैं। दे विल गिव यू सम स्टार्टिंग पॉइंट और आप उसको एक्यूमुलेटर में ले जाके फिर मेमोरी में सीधा सीधा ट्रांसफर करते रहो और इंक्रीमेंट करते रहो। अब जैसे यहाँ पे क्या था, दो, एक बार ये, एक बार ये, एक बार ये, ऑल्टरनेटिवली यू आर गोइंग। ओके, तो यू डू दैट फॉर टू। आपने पहले बीबी लिया, उसको एक्यूमुलेटर से मेमोरी में स्टोर किया, नेक्स्ट पे गए, फिर आपने 4-4 लिया, मेमोरी में स्टोर किया, फिर आप नेक्स्ट में गए। नाउ यहाँ से रेपिटेशन है, तो यहाँ से जो रेपिटेशन है, तो काउंटर आपको दो बार डिक्रीमेंट करना पड़ेगा, डिक्रीमेंट से जंप इज नॉट जीरो एंड देन। आई होप इट इज क्लियर, यहाँ तक क्लियर है प्रोग्राम? ओके, तो नाउ वी कैन टेक टू मोर प्रोग्राम्स, उसके बाद आई विल स्टॉप। नाउ आई विल स्टार्ट विद मल्टीप्लीकेशन। मल्टीप्लीकेशन का ये प्रोग्राम, इट इज फ्रॉम क्वेश्चन बैंक, बट एक्चुअल मल्टीप्लीकेशन इज नॉट गिवन इन द क्वेश्चन बैंक। तो फर्स्ट आई स्टार्ट विद मल्टीप्लीकेशन, देन ओनली यू कैन डू दिस प्रोग्राम, बिकॉज इन दिस यू रिक्वायर मल्टीप्लीकेशन। तो आई विल नॉट रीड दिस प्रोग्राम फर्स्ट, तो फर्स्ट आई विल स्टार्ट विद मल्टीप्लीकेशन। मुझे कराना भी था ये प्रोग्राम, मेरा ये मल्टीप्लीकेशन और डिविजन पेंडिंग था। सो मल्टीप्लीकेशन प्रोग्राम इज वेरी ईजी प्रोग्राम, टफ नहीं है ये प्रोग्राम। इसमें क्या करना है, एज यू ऑल नो दैट वी डोंट हैव डायरेक्ट इंस्ट्रक्शन फॉर मल्टीप्लीकेशन, वी डोंट हैव एनी इंस्ट्रक्शन फॉर मल्टीप्लीकेशन। तो हम मल्टीप्लीकेशन कैसे करते हैं, बाय सक्सेसिव एडिशन, हम एडिशन यूज करते हैं। तो एडिशन कैसे करना है, इसमें बहुत ईजी प्रोग्राम है, राइट एन असेंबली लैंग्वेज प्रोग्राम टू मल्टीप्लाई 2 8-bit नंबर स्टोर्ड इन मेमोरी लोकेशन From C005 and C006। यहाँ पर आपके नंबर स्टोर है, जैसे आपने स्टोर किया 4 और 2, ये दोनों नंबर स्टोर कर लिए आपने। ठीक है, उसके बाद उसने क्या बोला, स्टोर द 2 bytes रिजल्ट इन कॉन्सिक्यूटिव मेमोरी। 2 bytes क्यों, क्योंकि जब हम मल्टीप्लीकेशन करते हैं तो इट मे जनरेट कैरी, जैसे एडिशन के बड़े नंबर्स ऐड करते हैं तो वो जनरेट कर सकता है कैरी, तो इसलिए इसने बोला है 2 byte रिजल्ट इन नेक्स्ट कॉन्सिक्यूटिव मेमोरी लोकेशन। तो नेक्स्ट कॉन्सिक्यूटिव मेमोरी लोकेशन है C007 और C008, यहाँ पर आपको इनका रिजल्ट स्टोर करना है। तो मल्टीप्लीकेशन कैसे होती है, ऐसे तो नहीं होती, तो इसमें क्या करते हैं, फर्स्ट नंबर को हम काउंटर बना लेते हैं, क्या बना लेते हैं, काउंटर, और सेकेंड नंबर को उतने ही टाइम्स हम ऐड करते हैं, मतलब 2 plus 2 plus 2
प्लस टू, इस तरह से हम एडिशन करते हैं फोर टाइम जितना फर्स्ट नंबर है, तो हमारा आंसर आ जाता है 8. अंडरस्टूड? तो ये जो इक्वेशन हम यूज कर रहे हैं, मतलब इक्वेशन कह रहे हैं, ये जो हम प्रोग्राम बना रहे हैं, तो इसमें फर्स्ट नंबर को हम क्या कर लेंगे, काउंटर बना लेंगे, वही हमारी ब्लॉक लेंथ है, ठीक है, और वही काउंटर बनेगा, उतने ही टाइम वो डिक्रीमेंट होता रहेगा, हर बार हम चेक करेंगे जीरो नहीं है तो सेकेंड नंबर को खुद से ऐड करेंगे. इसमें एक और इम्पॉर्टेंट चीज है कि हमें सबसे पहले एक्यूमुलेटर के कंटेंट को जीरो करना पड़ता है. अगर मैं जीरो नहीं करूंगी और मैं इसको फर्स्ट इस नंबर को एक्यूमुलेटर में ले जाऊंगी, तो ये एक बार ऐड हुआ, फिर ये दो बार ऐड हुआ, और ये तीसरी बार ऐड होने पर ही आंसर आ जाएगा, ठीक है ना. 02 प्लस 02 एक टाइम ऐड किया 4, 4 प्लस 02 एक टाइम ऐड किया 6, 06 प्लस 02 ऐड किया 08. मींस थ्री इटरेशन पे ऐड हो गया, पर काउंटर तो चार का था. तो इसलिए हम सबसे पहले एडिशन कैसे करते हैं, एक्यूमुलेटर के कंटेंट को जीरो, तो 0 प्लस 2 2, 2 प्लस 2 4, 4 प्लस 2 6, 6 प्लस 2 8, तब हमारा ये वर्क करता है. तो सबसे पहले यू नीड टू क्लियर द कंटेंट ऑफ एक्यूमुलेटर, ठीक है. तो अब हम स्टार्ट कर सकते हैं. तो सबसे पहले एक्यूमुलेटर के आपको कंटेंट क्लियर करने के लिए चार इंस्ट्रक्शन बताए थे, XRA A से क्लियर हो जाता है, सब A से क्लियर हो जाता है, ADI ANI 00 से क्लियर हो जाता है, और कौन सी इंस्ट्रक्शन बताई थी, सब A ANI 0A XRA A और MVI A 00. ये 4 मार्क्स का बोर्ड क्वेश्चन भी है, मैं यहाँ पे से लिख रही हूँ कौन कौन सी इंस्ट्रक्शन एक्यूमुलेटर को क्लियर करने में यूज होती है. XRA A MVI A 00, 0 हमने एक्यूमुलेटर में डाल दिया, XRA में XOR ऑपरेशन करते हैं, और ANI में AND ऑपरेशन करते हैं, तो किसी भी चीज को जीरो से AND करोगे तो जीरो ही हो जाएगा. और एक इंस्ट्रक्शन सेम नंबर से हम सब्ट्रैक्शन करते हैं तो भी जीरो. तो दीज आर दी फोर इंस्ट्रक्शन, इंडिपेंडेंट इंस्ट्रक्शन टू क्लियर द कंटेंट ऑफ एक्यूमुलेटर. अंडरस्टूड? तो सबसे पहले हमने तो एक्यूमुलेटर क्लियर कर दिया, फर्स्ट नंबर पे हमने पॉइंट किया C005, उसको हम ले गए एक रजिस्टर में, उसको हमने काउंटर बना लिया C में, अब C हमारा 4 हो गया. फिर हम INXH गए, अब हम इसको पॉइंट कर रहे हैं सेकेंड नंबर को, तो अब हम क्या करेंगे, ऐड M, ठीक है. तो एडम में क्या होगा, जीरो किसके साथ ऐड हो जाएगा, फर्स्ट एक्यूमुलेटर के साथ, तो जीरो प्लस टू. उसके बाद हम कैरी चेक करेंगे कि इन दोनों ने कोई कैरी जनरेट किया है कि नहीं, जंप इफ नॉट कैरी, कैरी नहीं है तो क्या करना है, कैरी नहीं है तो क्या करना है, आपको डिक्रीमेंट सी करना है, जंप इफ नॉट जीरो अप करना है, अप में कहाँ जाएंगे, इधर ऐड एम, फिर से एडिशन, ओके. और अगर कैरी है तो आपको एक रजिस्टर और ले लेना है जो स्टोर करेगा कैरी, तो यहाँ पे आप क्या कर दोगे, INR. उसके बाद बस आपको नेक्स्ट पे जाना है, INXH टू स्टोर फाइनल रिजल्ट विच इज इन द एक्यूमुलेटर, अगेन INXH, ये एडिशन ऑफ 2-bit नंबर वाला ही कॉन्सेप्ट है, एंड देन मूव M, B टू स्टोर कैरी एंड स्टॉप योर प्रोग्राम. सो दिस इज फॉर, ये जो प्रोग्राम है ये किसका है, मल्टीप्लीकेशन. तो मल्टीप्लीकेशन में सेम एडिशन का ही कॉन्सेप्ट है, अगर आप प्रोग्राम ध्यान से देखोगे तो ये सारा एडिशन ऑफ अ सम ऑफ अ ब्लॉक या एडिशन ऑफ अ सीरीज, पर वो सीरीज नहीं है, सेम नंबर का एडिशन है. बस सम ऑफ अ सीरीज में क्या होता है, आपके मेमोरी ब्लॉक में जितने नंबर है उनको ऐड कर रहे हो, तो आप यहाँ एडम पे ना जाके INX पे जा रहे हो, एवरी टाइम यू आर टेकिंग न्यू नंबर, बट यहाँ पे हम मल्टीप्लीकेशन कर रहे हैं, एवरी टाइम वी आर टेकिंग सेम नंबर, तो वी आर गोइंग अगेन एंड अगेन टू सेम लोकेशन C006, क्लियर.
So every time we are adding 2 with the accumulator. The accumulator में starting में क्या था 0, तो 0 plus 2 first iteration हुई, carry नहीं है तो हमने counter 0 decrement किया, counter को check किया नहीं है तो फिर से वही काम किया addition का, ठीक है? और जब ये 0 हो जाएगा तो हम final result store कर देंगे. क्लियर है यहाँ तक? Yes. ठीक है, तो दिस इज मल्टीप्लीकेशन, मल्टीप्लीकेशन ऑफ 2 नंबर. अब जो है ये लास्ट प्रोग्राम आई एम डूइंग. अब मल्टीप्लीकेशन का कॉन्सेप्ट इसमें यूज होता है. ये प्रोग्राम थोड़ा बड़ा है बट बहुत ही इजी प्रोग्राम है. इसमें आपको क्या करना है, यू नीड टू मल्टीप्लाई द निबल्स, निबल्स को मल्टीप्लाई करना है. तो निबल्स को कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, निबल्स को कैसे सेपरेट करना है, क्या लिखा है प्रोग्राम, राइट एन असेंबली लैंग्वेज प्रोग्राम टू सेपरेट द निबल्स ऑफ अ नंबर स्टोर्ड एट मेमोरी लोकेशन 2000. तो एक कोई नंबर है 2000, मैंने उसमें 23 स्टोर कर लिया, ठीक है. मल्टी यू हैव टू, व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू सेपरेट द निबल्स ऑफ अ नंबर स्टोर्ड एट मेमोरी लोकेशन 2000. Multiply the separated nibbles and store the result at memory location 3000. ठीक है, यहाँ पे अभी दो लोकेशन ही दिए. कई बार ये प्रोग्राम आता है, you separate the nibble and store the separated nibbles in next location. तो separate करना मतलब nibble, अब 23 में से separate करना है तो ये 03 हो जाएगा और ये 02 हो जाएगा. nibbles हमने अलग अलग कर लिए और उसके बाद उनका मल्टीप्लीकेशन यहाँ पे स्टोर होता है. तो ये हमेशा छोटे नंबर्स ही हैं, तो इसमें हम कैरी का कॉन्सेप्ट नहीं यूज करेंगे क्योंकि उसने बोला ही है एंड स्टोर द रिजल्ट एट मेमोरी लोकेशन 3000. तो देयर इज नो नीड टू स्टोर कैरी, कैरी स्टोर करने की जरूरत नहीं, ये थोड़ा इजी हो जाता है पार्ट. तो अभी आपको क्या करना है, आप ऐसे भी जा सकते हो, आप इंटरमीडिएट रिजल्ट कहीं स्टोर कर सकते हो, आपके और इजी पड़ेगा. और क्योंकि इसने पूछा नहीं है तो आप डायरेक्ट भी कर सकते हो, बट अगर आप ऐसे स्टोर करते हो तो इट विल बी गुड फॉर यू टू डू दिस प्रोग्राम, इट विल बी इजी फॉर यू टू डू दिस प्रोग्राम, अदरवाइज वैसे भी हो जाता है. तो मैं ऐसे करती हूँ प्रोग्राम स्टोर, आप ट्राई करना विदाउट दिस यूजिंग रजिस्टर, कि रजिस्टर के साथ कैसे कर सकते हैं. तो स्टार्ट करते हैं. सबसे पहले हम इस नंबर को पॉइंट करेंगे, तो LXIH 2000. ओके, उसके बाद हम क्या करेंगे, ये वाला जो नंबर है इसको हम ले जाएंगे, विल ट्रांसफर दिस नंबर इनटू एक्यूमुलेटर. नाउ द थिंग इज हाउ टू सेपरेट निबल्स. अब ये 23 है, इसको 03 और 02 में हाउ वी नीड टू कन्वर्ट. सो फॉर दैट we need to use masking. So we have done already, जब हमने and instruction की थी तब मैंने बताया था and instruction masking में use होती है. तो जैसे 23 है, अगर मैं इसको 0F के साथ and करूँ, I have to use this instruction ANI 0FH. I need to use this instruction ANI 0. तो and operation क्या करता है, अगर ये 0010 है और ये 0011 है तो this is 0001111. तो and क्या करता है, multiplication. तो अगर 1 से multiplication है it is it will be same, और 0 से multiplication है तो everything will be 0. तो means ये वाला part क्या हो गया, mask हो गया और ये number as it is रहा. So when you are doing with the help of, when you are doing and when you want to separate the number, अगर आपको number separate करना है तो आपको masking use करनी पड़ेगी. You need to use and operation and immediate with 0F. तो जहाँ पे F है वो number same रहेगा and where it is 0 वो number क्या हो जाएगा, पूरा completely mask. तो बस हम यही कॉन्सेप्ट यूज करेंगे. एक तो ये कॉन्सेप्ट हमें यूज करना है निबल सेपरेट करने के लिए. तो अब ये ओरिजिनल नंबर मैं क्या करूंगी, एक और रजिस्टर में स्टोर कर लूंगी सेफ साइड. ए में 23, बी में भी हमने 23 सेव कर लिया. क्लियर है? अब हम क्या करेंगे, इसको ANI करेंगे, ANI 0F.
तो इससे क्या हो जाएगा, एक्यूमलेटर में आ जाएगा 03. तो व्हाट यू कैन डू, यू कैन स्टोर समवेयर इन दिस रजिस्टर. अभी हमें मल्टीप्लाई करना है ना, तो फर्स्ट नंबर हमें काउंटर भी बनाना है, तो हमें साथ साथ वो काम भी करना है. तो हम क्या करेंगे, इस रजिस्टर, ये जो कंटेंट है ना, इसको हम सी में स्टोर करेंगे. तो सी में भी क्या हो जाएगा, 03. तो ये मेरा काउंटर मैंने यहाँ पे सेव कर लिया, कि मैंने ये नंबर सेव कर लिया. अब मुझे क्या करना है, मुझे 02 चाहिए. आप चाहो तो ये नंबर 2001 में स्टोर कर लो, बट ये मांगा नहीं है तो आप स्टोर नहीं करो. अगर मांगा है तो आप क्या करोगे, INXH करके मूव MA कर दोगे. तो इससे क्या होगा, ये नंबर यहाँ स्टोर हो जाएगा. अगर करना है तो आई कैन डू INXH मूव MA. तो अब यहाँ पर 2001 में आपका 03 स्टोर हो गया, और आपने इसको सी में भी स्टोर कर दिया. ठीक है, अब आपको क्या करना है, ब्रिंग ओरिजिनल नंबर अगेन. ओरिजिनल नंबर हमने बी में स्टोर कर लिया था, तो अब हम क्या कर रहे हैं, A, B. तो एक्यूमलेटर में फिर से आ गया 23. ठीक है, बट अगर आप ANI 0F से मास्किंग करोगे तो फिर से 03 आएगा. अब हमें चाहिए 02. तो व्हाट यू नीड टू डू, आप इस नंबर को रोटेट करके 32 बनाओ. तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, RLC. तो एक्यूमलेटर में आप क्या आ जाएगा, 32. अब आप क्या करोगे, यहाँ पर फिर से करोगे ANI 0F. यस, वी कैन यूज F0, पर F0 यूज करेंगे तो 20 आंसर आएगा. करें, फिर से आपको 4 टाइम्स रोटेट करके 02 करना पड़ेगा. चाहे आप ये पहले करो, चाहे आप बाद में करो, इट इज अप टू यू. क्योंकि आप 20 से मल्टीप्लाई नहीं करोगे, 02 से करोगे. तो 02 के लिए आपने अगर यहाँ पे F0 पहले कर दिया, तो RLC 4 टाइम्स आपको बाद में करना पड़ेगा टू मेक इट 0. अंडरस्टूड? एंड ANI F0 से क्या आएगा, आपको 20 आएगा ना. तो 20 नहीं चाहिए, मुझे 02 चाहिए. तो ये 4 टाइम्स आपको करना पड़ेगा. तो इट इज योर चॉइस, ANI 0F यूज करना है तो बाद में करना पड़ेगा, ANI F0 यूज करना है तो RLC से पहले करना पड़ेगा. ठीक है, तो अभी ANI F0 किया तो हमारा आंसर क्या आ गया यहाँ पे, 02. तो आप चाहो तो इसको नेक्स्ट यहाँ पे स्टोर कर सकते हो, मूव MA. क्योंकि ये क्वेश्चन ज्यादा करके ऐसा ही आता है, बट अगर नहीं पूछा तो आप ये वाला पार्ट ना नहीं करो तो भी चलेगा. अब एक्यूमलेटर में आपका क्या है, 02. ठीक है, एक्यूमलेटर में आपका क्या है, 02. और आप सी में आपका क्या है, 03. तो अभी आपको क्या करना है, क्लियर कर दो एक्यूमलेटर के कंटेंट. एक्यूमलेटर के कंटेंट क्लियर कर दो, जो मल्टीप्लिकेशन का काम था. उसके बाद आप क्या करो, एड एम, क्योंकि एम ऑलरेडी पॉइंटिंग टू 02. ठीक है ना, हमने यहाँ पे स्टोर किया, एड एम. और फिर उसके बाद डिक्रीमेंट सी, जंप इफ नॉट 0, अब कहाँ जाएगा, यहाँ. हमें कैरी वाला पार्ट नहीं करना क्योंकि नंबर्स छोटे हैं. तो 02 × 0, 03 × 02 करेंगे. और सी हमने ऑलरेडी यहाँ काउंटर बना ही लिया था. एक्सारे क्यों क्लियर करते हैं, ताकि हमारा कैलकुलेशन इससे स्टार्ट हो. तो आंसर मेरा 6 आए. ठीक है, तो इसलिए एक्सारे किया. और एडम क्यों किया, क्योंकि ऑलरेडी हम इसको पॉइंट करें, इससे थोड़ा इजी हो जाता है. और जंप इफ नॉट 0, अब फाइनल रिजल्ट कहाँ स्टोर करना है, 3000 में. और आंसर किधर है, एक्यूमलेटर में. तो डायरेक्ट आप लिख लो STA 3000H, RST. कई बार ये रिजल्ट इसके बाद ही होता है कॉन्सिक्यूटिव. तो बस INXH करके मूव MA कर सकते हो. वेरी गुड आंसर, क्लियर. तो ये प्रोग्राम थोड़ा बड़ा सा है, अजीब सा है, बट बहुत इजी है. कॉन्सेप्ट आना चाहिए ANI का, निबल्स का. क्लियर, तो ये हमारे आज हो गए. मल्टीप्लीकेशन पार्ट भी वी हैव ऑलरेडी डन.
So Abhi, I don't think in your exam you'll be having any problem. If you know the instructions, especially data transfer instruction for input output operation ke liye, we need that data transfer instruction. Wo acche se aani ki aap dekhoge to most of the instructions are from data transfer. Pura input part, pura output part usse se. Processing ke liye hum addition or logical instruction use karte hain. Now next jo program hai that we will do in next class. Write an assembly language program to store data BCH in 20 contiguous memory location starting from 8081. अच्छा, ये भी कर लेते हैं, 2 मिनट का प्रोग्राम है, क्योंकि मैं चाह रही हूँ इफ आई विल नॉट गेट लेक्चर इन नेक्स्ट वीक तो एटलीस्ट दिस टाइप ऑफ प्रोग्राम्स यू शुड नो. तो अभी ये आप बहुत इजी से कर सकते हो. राइट एन असेंबली लैंग्वेज प्रोग्राम टू स्टोर डेटा BCH. BCH यू नीड टू स्टोर इन कॉन्टिग्यूस मतलब कॉन्टिन्यूस मेमोरी लोकेशन स्टार्टिंग फ्रॉम 8081. तो अभी उसने दिया है मेमोरी लेंथ 20 बट नॉट इन हेक्साडेसिमल, उसने एच नहीं लिखा यहाँ. तो दिस 20 मेमोरी लोकेशन का ब्लॉक लेंथ कितना होगा? डायरेक्ट 20 नहीं लिखना यहाँ, MVIC कितना होगा? तो यू कैन डू इट विद द हेल्प ऑफ दिस डबल मेथड. फटाफट कर लो, 16 ones are 16, रिमाइंडर 4, तो आंसर क्या आ जाएगा? 14. तो दैट इज योर लेंथ 14 H. ओके, फिर आप इसको पॉइंट करो 8081 से, ऐसे ये चल रहा है तो आप इसको पॉइंट करो LXI H 8081. नाउ यहाँ पे आपको क्या करना है, उसने क्या बोला है, यू हैव टू फिल दिस, फिल ईच एंड एवरी लोकेशन विद द डेटा BCH. यू हैव टू फिल ईच एंड एवरी लोकेशन विद द डेटा BCH. तो हम क्या करेंगे, एक्यूमुलेटर में BCH स्टोर कर लेंगे और उसके बाद हम इसको क्या करेंगे, एवरी टाइम वी विल ट्रांसफर दिस डेटा टू हियर. एक्यूमुलेटर के कंटेंट मेमोरी में डाला तो BCH यहाँ हो गया ना ट्रांसफर. बस यही रिपीटेशन करना है, गो टू नेक्स्ट लोकेशन. नाउ रीड दिस क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13. इन दिस व्हाट यू हैव टू डू, राइट एन असेंबली लैंग्वेज प्रोग्राम टू गेट डेसिमल सम ऑफ अ सीरीज ऑफ नंबर स्टार्ट फ्रॉम C001 ऑनवर्ड्स. ब्लॉक लेंथ इज स्टोर्ड इन C000. Store result in C050 and carry in C051. Okay, so in this is a sum of a block. Given block is given whose location is starting from C001 and whose block length is stored here at this location. Means in this the block length is not given. ये इस तरह के भी question है where block length is not given and you are asking block length from user. So if user has entered 5, so means your block will be C001, 2, C003, C004 and C005. It consists of 5 locations where you can put some data. So here if you are, I am putting 1 in each location. Okay. And what is the aim of this program? You need to add these number and store the answer in C050 and C051. Okay? And one more important thing, what they have written, decimal sum of a series. Decimal sum of a series means your answer should be in BCD form, binary code for decimal. Okay? नहीं तो अगर यहाँ पे नंबर्स बड़े होते तो जैसे 2 2 2 2 होता तो आंसर क्या आता है, 10 0 है. ठीक है, इफ योर नंबर विल बी 0 2 0 2 0 2 एंड 0 2, व्हाट विल बी योर आंसर, हियर 0 है एंड देयर इज नो कैरी, तो कैरी विल बी 0 0. दे हैव रिटन दैट स्टोर रिजल्ट C050 एंड कैरी इन C05. क्लियर, सो यू हैव टू स्टोर 0 एंड 0 0 हियर. क्लियर, but here it is written decimal sum, so this is not decimal sum, this is hexadecimal sum. So you need to convert this hexadecimal sum into decimal sum. So which instruction we can use to convert, anyone? Please write in chat box if you know this answer. Very good, Archer.
It is DAA. So with the help of DAA, after addition of each iteration or after addition of each after every addition, you need to perform DAA. So if answer is means in case of decimal sum, your answer will convert into decimal. Okay, so DAA say we can convert hexadecimal to decimal in our BCD form. Clear? So ye aapko agar kahin exam mein dikh raha hai decimal sum, then you need to use DAA. If it is not written, if it is written only the sum of a series of a block, then you need not to use DAA. और अगर आपने नहीं यूज किया और दे हैव आस्क्ड, तो सीधा 1-2 मार्क्स ऐसे कट करते हैं, क्योंकि पूरा आंसर आंसर विल नॉट कम. क्लियर? तो अब इसको करना कैसे है, बहुत इजी है. ऑलरेडी वी हैव डन दिस इन जर्नल, जर्नल में वी हैव ऑलरेडी एग्जीक्यूटेड. पर 1 मिनट, क्या हुआ, 1 सेकेंड. So now we can start with the program. So in this program, first you need to take one register whose initial value should be 00. Why I am taking this register? This register I am taking to store carry. As you all know that we don't have any instructions to get the carry flag status. तो हम क्या कर रहे हैं कि जब भी हम add करेंगे और जब भी हम carry check करेंगे, because we need to store here carry. So whenever we check the carry and if carry is present, then how we will get that carry? So we can take one register whose initial value is 0. It will respond according to the carry. If carry is not there, then value of C will remain same. And if carry is present, then it is incremented by 1. So यहाँ पर जो है हम C का value store करेंगे, carry का value. तो इसीलिए ये जो register मैंने लिया है just to represent carry status. Okay. उसके बाद अब हम इसको point करेंगे LXI H C00. तो इसमें हमारा क्या है, block length. ठीक है, तो ब्लॉक लेंथ बताएगा कि कितने नंबर्स ऐड करने हैं. तो उसके लिए व्हाट वी नीड टू डू, हमें क्या करना पड़ेगा, हमको ब्लॉक लेंथ को किसी रजिस्टर में स्टोर करना पड़ेगा. तो आई कैन मूव दिस इनटू रजिस्टर बी. सो बी विल बी माय ब्लॉक लेंथ. तो जो जब भी यूजर यहाँ कुछ ट्रांसफर करेगा, दैट विल ट्रांसफर इनटू बी. इफ आई हैव एंटर्ड 5, तो बी विल बी 5. तो बी विल बी कंसिडर्ड माई काउंटर. ओके, एंड वन मोर इंस्ट्रक्शन यू नीड टू ऐड. मैंने पहले आपको मल्टीप्लिकेशन में भी बताया था कि जब हम एडिशन करते हैं, तो ये जो है, इसके बाद मैं आ गई इस पे, आई एन एक्स एच किया, नाउ आई एम पॉइंटिंग टू दिस एच एल. यहाँ पे मैं आ गई. अब इधर मेरा जो डेटा है उसको मैंने ट्रांसफर कर लिया हियर, मूव ए कॉमा एम. ओके, तो फर्स्ट नंबर आई हैव ट्रांसफर्ड हियर, क्लियर. एंड आई डोंट वांट टू गो विद दैट, आई वांट टू गो विद दिस एक्स आर ए. फर्स्ट आई नीड टू क्लियर दिस. मैंने लास्ट टाइम आपको उसमें भी कॉन्सेप्ट बताया था, इसका रीजन मैंने बताया था कि एक्यूमलेटर को हम क्लियर कर रहे हैं यहाँ पे. तो अभी एक्यूमलेटर की वैल्यू है 0. व्हाई वी हैव डन, क्योंकि जितनी बार काउंटर चलता है एडिशन उतनी बार नहीं चलेगा अगर हम ये फर्स्ट इन दोनों को ले लेंगे. तो फर्स्ट टाइम ये हो जाएगा, सेकेंड टाइम ये हो जाएगा, थर्ड टाइम ये हो जाएगा, और फोर्थ टाइम में मुझे आंसर मिल जाएगा. तो मेरा एक काउंटर वैल्यू वेस्ट जाएगा, ठीक है ना. अगर मैं इसको जैसे मैं ये पहले कर रही थी मूव ए कॉमा एन, तो उससे क्या होगा, 1 एक्यूमुलेटर में चला गया, मेमोरी के साथ 1 ऐड हो गया, तो ये 2 हो गया. फिर नेक्स्ट टाइम 2+1 3 हो गया. ये फर्स्ट इटरेशन, एक बार काउंटर डिक्रीमेंट हुआ, दो बार हुआ, 3+1 4 हो गया, ये 3 बार काउंटर डिक्रीमेंट हुआ,
फोर प्लस वन फाइव हो गया, तो फोर बाय काउंटर डिक्रीमेंट हुआ. अभी भी वन टाइम इज रिमेनिंग, तो दिस विल नॉट वर्क. या तो आप पहले ही डिक्रीमेंट कर दो बी को, बट उससे बढ़िया है आप क्या करो, एक्सारे एक्यूमलेटर करो. तो उससे क्या होगा, एक्यूमलेटर के कंटेंट और फर्स्ट टाइम मेमोरी कंटेंट, तो ये हमारी पहली इटरेशन हो जाएगी. ठीक है, तो हमारा फाइव काउंट पूरा हो जाएगा. तो अब मैंने एक्सारे क्लियर किया, नाउ आई एम पॉइंटिंग टू दिस, नाउ आई कैन डू एड एम. Now I am adding the content of accumulator with the content of memory. So accumulator में है zero, memory is pointing with zero one, और ये zero zero, तो answer आ जाएगा accumulator में zero one. Then we will check carry J and C. I will take jump if not carry. अगर carry नहीं है तो क्या करना है? अगर carry नहीं है तो simply you need to go for next addition. So next addition के लिए आपको यहाँ जाना है, तो you will be doing INXH. Then you will check the counter. If counter is not zero, you need to go up. अप में कहाँ जाओगे? फिर से यहाँ. ठीक है, ओके. और अगर carry है तब क्या करना है यहाँ पर? Very good Achal. Achal is ready. INRC. Clear? और जब ये पूरा लूप खत्म हो जाएगा तब आपको क्या करना है? फाइनली आंसर ऑलरेडी INX हो चुका है, बट हमें तो लोकेशन यहाँ स्टोर करना है C050 में. तो एक्यूमलेटर का जो रिजल्ट है वो C050 में स्टोर करना, तो हम सीधा लिखेंगे STA C050. उसके बाद जो C का रिजल्ट है वो पहले हम एक्यूमलेटर में लाएंगे और उसके बाद लिखेंगे STA C05 एंड देन वी विल स्टॉप आवर प्रोग्राम. तो ये जो आउटपुट है, अगर ये कॉन्जिक्यूटिव होता जैसे हमारे जर्नल में था, तो फिर हम INXH ऑलरेडी किया हुआ था, ये करते मूव एम कॉमा INX करते और मूव एम कॉमा सी करते एंड स्टॉप कर देते होते हैं. तो हर एक का स्टेटमेंट के हिसाब से, अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट, यू नीड टू टेक योर स्टेप्स, टेक योर इंस्ट्रक्शन. तो ऐसा नहीं है कि जो मैंने सीखा है, जो मैंने जर्नल में किया है, वैसा ही क्वेश्चन आएगा. नो, वेरिएशंस ऑफ इनपुट एंड आउटपुट इज ऑलवेज देयर. लेंथ का वेरिएशन, मेमोरी लोकेशन का वेरिएशन, प्रोग्राम का लॉजिक सेम है. यहाँ से यहाँ तक आप चलोगे तो लॉजिक सेम ही है, बट इनपुट्स कहाँ से लेने हैं और आउटपुट कहाँ है वो इट मे वेरी. उसमें आप नहीं कर सकते कि सेम ही मेरे को, अगर मतलब यू कांट मग अप, कोई रट्टा नहीं मार सकते. ठीक है, लॉजिक समझा, उसके बाद इनपुट और आउटपुट यू हैव टू गो अकॉर्डिंग टू द प्रोग्राम विच इज गिवन इन योर क्वेश्चन, विच इज गिवन इन योर क्वेश्चन पेपर. क्लियर? तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 13. नाउ वी कैन गो विद क्वेश्चन नंबर 14. 14 में क्या है, रीड करो क्वेश्चन. ये भी हमारा जर्नल का, वी डिड द लास्ट क्वेश्चन ऑफ जर्नल. राइट एन असेंबली लैंग्वेज प्रोग्राम टू सब्ट्रैक्ट द नंबर स्टोर्ड इन मेमोरी लोकेशन 3601. उस 3601 में एक नंबर है, वो स्टोर करना है, सब्ट्रैक्ट करना है फ्रॉम द नंबर स्टोर्ड इन 3600. तो यहाँ से आपको नंबर सब्ट्रैक्ट करने हैं. ओके, तो 3600 में कोई नंबर है, लेट्स से 5, और 360 में है 2, एंड देन स्टोर द रिजल्ट एट लोकेशन 3602, और यहाँ पे योर आंसर शुड कम. सो दिस इज योर इनपुट लोकेशन एंड दिस इज योर आउटपुट लोकेशन, बट हियर व्हाट दे हैव रिटन, पॉजिटिव रिजल्ट ऑलवेज देयर. अगर ये होता 2 और 5, तो योर आंसर विल बी माइनस. तो उसने क्या बोला है, वेदर योर रिजल्ट इज पॉजिटिव, मीन्स यू आर सब्ट्रैक्टिंग स्मॉलर नंबर फ्रॉम बिगर, इट विल बाय डिफॉल्ट विल कम इन पॉजिटिव फॉर्म, बट इफ इट इज फ्रॉम स्मॉलर नंबर देन इट इज कमिंग इन माइनस, बट इट शुड ऑल्सो बी इन पॉजिटिव, मीन्स योर रिजल्ट शुड बी इन एब्सोल्यूट फॉर्म, योर रिजल्ट शुड बी एब्सोल्यूट डिफरेंस. इस नेम से भी ये क्वेश्चन आता है, स्टोर द एब्सोल्यूट डिफरेंस एट लोकेशन 3602. तो एब्सोल्यूट लोकेशन से भी हमारा ये क्वेश्चन आता है. तो ये बहुत इजी क्वेश्चन है, इसमें क्या करना है, नंबर सब्ट्रैक्ट करो, सब्ट्रैक्ट के
instructions you know, sub m, you can take. After subtraction, you have to see whether the result is positive or negative. वो किससे देखते हैं? हम इससे देख सकते हैं JP से या JM से. Jump if positive, jump if minus. If result is positive, ये अगर result है तो कुछ नहीं करना, सीधा jump कर जाओ इस location पे और store कर. Okay? Yes, yes. I have already sent, but not these program, but same. Similar program I have already sent Otis. It is 120 programs file. It is already uploaded in Google Classroom. Go with this or ye wale questions jo already given in the question bank, more or less similar, but thode se different hai isme question bank mein, which I am already doing. To wo bhi aap prepare kar. Okay, to ye question to bahut easy hai. तो पॉजिटिव है तो स्टोर करो, नेगेटिव है तो क्या करना होता है? किसी को याद है? एनीवन रिमेम्बर दैट व्हाट वी वर डूइंग इन द प्रैक्टिकल, कि इफ द रिजल्ट इज नेगेटिव देन व्हाट वी नीड टू डू? यस, वेरी गुड आंसर. टूज कॉम्प्लीमेंट वी नीड टू परफॉर्म. ओके, सो हम क्या करेंगे? सबसे पहले वी विल पॉइंट टू फर्स्ट लोकेशन. तो वही हमारी इंस्ट्रक्शन, ये तो पेट इंस्ट्रक्शन है LXIH, क्योंकि सारा डेटा मेमोरी में है और मेमोरी को एक्सेस करने के लिए HL इज द बेस्ट रजिस्टर पे, क्योंकि HL से फिर हम M वाले इंस्ट्रक्शन सारे एक्सेस कर सकते हैं. ओके, सो वी हैव पॉइंटेड विद HL, यहाँ पे हम आ गए. उसके बाद हमने इसको क्या किया, इस वाले फर्स्ट नंबर को हम लेकर एक्यूमुलेटर में. उसके बाद वी नीड टू गो टू नेक्स्ट नंबर बाय इंक्रीमेंटिंग दिस INXH. नाउ वी आर पॉइंटिंग टू सेकंड नंबर. फर्स्ट नंबर इज इन एक्यूमुलेटर, सेकंड नंबर इज पॉइंटेड बाय HL रजिस्टर पे. तो व्हाट वी नीड टू डू, सब m. तो आफ्टर सब्ट्रैक्शन नाउ वी हैव टू चेक रिजल्ट वेदर इट इज पॉजिटिव और नेगेटिव. जंप इफ पॉजिटिव और जंप इफ नेगेटिव. तो आई शुड टेक जंप इफ पॉजिटिव, क्योंकि अगर पॉजिटिव है तो भाई क्या करना है, फाइनल रिजल्ट स्टोर करना है. वेयर नेक्स्ट लोकेशन, तो नेक्स्ट पे जाओ एंड ट्रांसफर द कंटेंट ऑफ एक्यूमुलेटर टू मेमोरी एंड स्टॉप योर प्रोग्राम. ठीक है, अगर ये कंडीशन ट्रू है. और अगर ये कंडीशन फॉल्स है तो यहाँ पे आप क्या करोगे, टूज कॉम्प्लीमेंट का स्टेप करते हुए फिर आगे जाओगे, फिर स्टोर करोगे. तो टूज कॉम्प्लीमेंट करने के लिए क्या क्या इंस्ट्रक्शन यूज होती है बताओ. वंस कॉम्प्लीमेंट करो, वंस कॉम्प्लीमेंट के लिए क्या इंस्ट्रक्शन है, और उसमें वन ऐड कर दो. यस, वेरी गुड आंसर. इट इज CMA, कॉम्प्लीमेंट द कंटेंट ऑफ एक्यूमुलेटर एंड देन इंक्रीमेंट द कंटेंट ऑफ एक्यूमुलेटर बाय वन. विद द हेल्प ऑफ दीज टू इंस्ट्रक्शन वी कैन परफॉर्म टूज कॉम्प्लीमेंट ऑन द गिवन नंबर, एंड दैट गिवन नंबर शुड बी इन एक्यूमुलेटर, एंड इट इज देयर ऑलरेडी बिकॉज वी आर डूइंग सब्ट्रैक्शन. व्हेन वी आर डूइंग सब्ट्रैक्शन ऑटोमेटिकली द फाइनल रिजल्ट विल गो इन एक्यूमुलेटर. क्लियर, एंड देन वी आर परफॉर्मिंग टूज कॉम्प्लीमेंट ऑन द एक्यूमुलेटर कंटेंट. क्लियर, तो दिस इज वेरी स्मॉल प्रोग्राम. अब ये छोटे छोटे प्रोग्राम्स हैं बट 5 marks में है. तो डोंट लीव दैट पार्ट कि ओके भाई मेमोरी प्रोग्रामिंग कौन करेगा. नो, डोंट डू दैट. इफ यू वांट टू स्कोर फुल मार्क्स और नियर टू फुल मार्क्स, देन यू कांट इग्नोर दिस टेन मार्क्स ऑफ प्रोग्राम, दिस टू प्रोग्राम. एंड बहुत सारे नहीं है प्रोग्राम, 15 to 20 है. इफ यू प्रैक्टिस 3-4 times तो यू विल गेट द लॉजिक, यू विल गेट ऑल द इंस्ट्रक्शन. एक दो बार इंस्ट्रक्शंस पढ़ो, आप कर सकते हो. और आगे आपको यही करना है, इंजीनियरिंग में जाना है, तो यू शुड नो ऑल दीज थिंग्स. क्लियर, नाउ वी विल डू लास्ट प्रोग्राम. लास्ट प्रोग्राम क्या है वो भी देख लेते हैं. राइट एन असेंबली लैंग्वेज प्रोग्राम टू एड 2 8-bit BCD नंबर स्टोर एट मेमोरी लोकेशन एंड 5000 and 5001 स्टोर द रिजल्ट एट मेमोरी लोकेशन. ये तो सबसे इजी, सबसे पहला प्रोग्राम जो मैंने सिखाया था, बट आपको रिजल्ट बीसीडी में चाहिए. तो आपके इनपुट क्या है, 5000 1, और उसके बाद 5002 से ऑनवर्ड्स रिजल्ट स्टोर करना है. तो यहाँ पे आपका 5002 में LSB मतलब एक्यूमुलेटर के कंटेंट, और यहाँ पे जो भी आप रजिस्टर कैरी के लिए लोगे, लेट्स से सी ले रहे हो, तो सी का कंटेंट यहाँ ट्रांसफर हो रहे हैं. तो बहुत सिंपल प्रोग्राम है.
LXI एच करो, एक रजिस्टर ले लो whose initial value is zero, then LXI एच point to this 5000. यहाँ पे आपने कुछ नंबर स्टोर कर दिया 5 + 5, तो आंसर 10 आना चाहिए, नॉट 0, एंड कैरी शुड बी 0. उसके बाद ये वाला डेटा जो है किधर ले जाओ, एक्यूमलेटर में. फिर इधर एच एल ने पॉइंट किया, फिर इसको आप यहाँ ले जाओ आई एन एक्स एच करके. नाउ इट इज पॉइंटिंग टू सेकेंड नंबर, फर्स्ट नंबर इज इन एक्यूमलेटर, यू हैव टू परफॉर्म एड. आफ्टर एडिशन सिंस यू वॉन्ट बी सी डी रिजल्ट, वॉट यू हैव टू डू डी ए. ठीक है, मैं लास्ट में यहाँ पे डी ए नहीं किया था, यहाँ पे भी डी ए करना है. ठीक है, डी ए करके नाउ यू हैव टू चेक द कैरी, जम्प इफ नॉट कैरी, और अगर कैरी नहीं है तो सिंपली क्या जाओ, आई एन एक्स एच नेक्स्ट लोकेशन पे जाओ, रिजल्ट स्टोर करो जो एक्यूमलेटर में है, फिर आई एन एक्स एच करो और रिजल्ट किसके स्टोर करो, सी, एंड देन स्टॉप योर प्रोग्राम. ठीक है, और अगर कैरी है तो यहाँ पे क्या करना है बोलो, अब तो आना चाहिए. अगर कैरी है तो व्हाट यू नीड टू डू, वेरी गुड. और भी बच्चे बोलो, आचल ही बोल रही है, आई एन आर सी, कैरी इंक्रीमेंट करो एंड देन अगेन स्टोर योर रिजल्ट. ठीक है, तो ये तो बहुत सबसे इजी प्रोग्राम था जो सबसे पहले सिखाया था, एडिशन ऑफ टू नंबर, एडिशन ऑफ टू नंबर्स विद 16 बिट रिजल्ट. दिस इज 16 बिट रिजल्ट, कई बार आता है स्टोर 16 बिट रिजल्ट इन नेक्स्ट कॉन्जिक्यूटिव लोकेशन. तो 16 बिट मींस विद कैरी, यू नीड टू स्टोर योर रिजल्ट विद कैरी, गिविंग दिस पॉइंट. ठीक है, तो ये वी हैव डन ऑल 15 प्रोग्राम्स. आई होप आप लोगों को समझ आए होंगे, और इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन स्टिल आस्क, देयर इज नो